Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, I am Ahmed Mumtaz Mustahsin, your teacher for CSC 330 e-commerce course. Dear students, today inshallah we'll finish JavaScript and this is the third part of the JavaScript. Aaj koshish karte hain ki isko khatam karte. So we would like to discuss the string that I started in the last lecture. I'll finish this topic. Then the numbers, operators, math objects, date, boolean, and then some decision using if and else statements, combinations, and comparison using the conditional operators and the logical operators. And then we'll talk about different loops, for, while, do while, and finally we'd like to discuss the best practices of the JavaScript. Theek? So in the last lecture we finished at the string search, but this is just like that. What we need to do, we can just use the replace also. If we can search a string or substring, then we can also replace it with a specified value or with another value in the string. So suppose we have a string, please visit Microsoft, and we want to produce another string in which we want to say please visit W3 schools. So what we can do, we use the source string str dot replace is the function available in the library, and then you provide the substitute string that needs to be substituted with the replaced string. So it will perform the replacement. We can also use the regular expressions that is also the part of our today's discussion. So we can use strings replace, or we can use the regular expressions also. Similarly, we can use the strings to convert from the lowercase to uppercase. It's very simple, or we can simply use two uppercase and then we provide the string. Here you can see that txt is a string that is a mixed case, and we can just use the two uppercase that will convert it into the uppercase. Agar uppercase mein convert kar sakte hain, to we can also convert into the lowercase as well. To hum usko same syntax hai, or we can just use two lowercase, it will convert the uppercase or mixed case into the lowercase string. Convert string into an array, that is also required, and I have already explained you that how can we use the array notation to extract the part of the string, and that if we have multiple strings and declared it with the one variable name, then we can just use the subscript variable to extract different part of the strings. But if you have written the string in the single set of double quotes and separated by comma or separated by space, yet you can split that, and you can split that into the arrays. The syntax is again very simple, and the rest is the same that we have already discussed in the previous lecture. मैं थोड़ा सा कोई किस्वे चाह रहा हूँ कि I have to discuss something in detail in the कुछ additional topics हैं जो will take more time. Okay, special characters. JavaScript, the strings are written as a character inside single or double quotes. So Java can only misunderstand if you use double quote within the double quote. For example, agar hum kehte hain, we are the so-called Vikings from the north. तो अगर आप देख रहे हैं कि डबल कोट्स के अंदर हमने एक और डबल कोट दिया था, तो लॉजिकल बात है कि वी स्टार्ट विद अ डबल कोट एंड वी एंड विद अ डबल कोट. सो व्हाट द जावा ब्राउजर द विल मिस इंटरप्रेटेड विल बी दैट इट विल स्टार्ट विद द वी आर द सो कॉल्ड, एंड व्हेन वी रीच टू द नेक्स्ट डबल कोट इट विल स्टॉप. So it's mean that the whole string will not be able to manipulate it as per your desire or as per your
requirement. So to solve this problem, we can use a backslash. Remember I said that ke backslash jo hai isko hum kehte hain escape character. Aur jo escape character hota hai ye jo script jo run ho raha hota hai jo usko script ko run kar raha hota hai interpret kar raha hota hai which is the browser usko explain karta hai ke treat the next character as an ordinary character, do not treat it as a special character. So whenever we use a backslash with some next coming character, the next coming character is not interpreted as a special character. So in our example, if we use the backslash double quotes, so the next double quote jo hai, jo ke aap quote within the quote hai, is treated as an ordinary character. इसी तरह उसका जो end है, उससे भी पहले हम use कर सकते हैं. तो you can see it here कि हमने where is the mouse? Oh, sorry. We can see it here. This or this. Okay. So we have used this backslash double quote and this backslash double quote. Okay. So it will treat the next character as an ordinary character and we will be able to read the complete sentence or the complete string quoted into the double quote. So the escape character can be used to insert apostrophes, new lines, quotes and other special characters. And we'll see, we have seen inserted a list also. In this list, you can just use, agar aapne use karna hai single quote, to usse pehle hum backslash, yani ke escape character use karenge, double quote ke liye, even agar backslash bhi use karna hai, to backslash means treat the next character, which is a backslash, as an ordinary character. New line, carry return, tab, or backspace, or form field. We can use it in the string just like as an ordinary characters, or they will be manipulated as they are manipulated with the any browser, or as an special character, but it will not be treated as a part of the special character of the JavaScript. Strings can be objects. ठीक है, हमने पता पढ़ा था ना कि वी कैन यूज ऑब्जेक्ट्स इन जावास्क्रिप्ट. सो नॉर्मली जावास्क्रिप्ट स्ट्रिंग्स आर प्रिमिटिव वैल्यूज दैट यू असाइन. फॉर एग्जांपल, वेरिएबल फर्स्ट नेम इज इक्वल टू जॉन. बट स्ट्रिंग्स कैन आल्सो बी डिफाइंड एज ऑब्जेक्ट्स विद द कीवर्ड न्यू. आपको याद होगा लास्ट टाइम मैंने आपको ऑब्जेक्ट को डिफाइन करना बताया था. सो वेरिएबल फर्स्ट नेम इज इक्वल टू न्यू स्ट्रिंग. नाउ दिस न्यू स्ट्रिंग यू हैव डिफाइंड एज एन ऑब्जेक्ट. सो वेरिएबल एक्स इज इक्वल टू जॉन, इट इज अ स्ट्रिंग. बट व्हेन वी से वेरिएबल वाई इज इक्वल टू न्यू स्ट्रिंग विद इन ब्रैकेट जॉन, देन इट बिकम्स द ऑब्जेक्ट. सो इन द फर्स्ट केस अगर आप यूज करेंगे टाइप ऑफ, याद है ना, टाइप ऑफ वी यूज टू फाइंड आउट द टाइप ऑफ द डेटा. डेटा टाइप से हमने पढ़े थे, तो हमने कहा था कि टाइप ऑफ से हम डेटा टाइप फाइंड आउट कर सकते हैं. सो इफ यू वांट टू फाइंड आउट द टाइप ऑफ एक्स एंड टाइप ऑफ वाई, सो यू कैन सिंपली यूज टाइप ऑफ विद इन ब्रैकेट एक्स, इट विल रिटर्न स्ट्रिंग, एंड इफ यू यूज वाई, इट विल रिटर्न एन ऑब्जेक्ट. ठीक है, तो बेसिकली कैसे बना ये ऑब्जेक्ट, न्यू कीवर्ड्स के साथ, कि हमने कहा कि वाई इज इक्वल टू न्यू स्ट्रिंग जॉन. ठीक, डोंट क्रिएट स्ट्रिंग ऑब्जेक्ट्स, दे स्लो डाउन द एग्जीक्यूशन. अब ये है कि फैसिलिटी तो है और आप यूज भी कर सकते हैं, बट दे समटाइम नॉट ओनली स्लो डाउन द रिजल्ट्स, बट दे प्रोड्यूस सम नास्टी साइड इफेक्ट. सो इट्स बेटर डेट वी यूज द अदर प्रिमिटिव्स और अदर डेटा टाइप्स, जैसा कि हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि उसको स्ट्रिंग्स के लिए यूज कर सकते, अनलेस अंटे कि देर इज अ स्पेसिफाइड और रिक्वायर्ड नेसेसिटी और नीड टू डिक्लेयर द स्ट्रिंग एज एन ऑब्जेक्ट. तो उसमें देखेंगे वो जो नास्टी इफेक्ट क्या आ सकता है कि एक्स इज अ स्ट्रिंग और वाई इज एन ऑब्जेक्ट.
अब जब आप उन दोनों को कंपेयर करेंगे ये भी आगे आएगा अब हम कंपेयर करते हैं डबल इक्वल साइन के साथ और ट्रिपल इक्वल साइन के साथ लेकिन अभी आप अज्यूम करें कि हम उसको सिर्फ कंपैरिजन के लिए क्योंकि आई विल एक्सप्लेन इट लेटर ऑन सो इट विल गिव यू अ फास्ट बिकॉज एक्स इज अ स्ट्रिंग एंड वाई इज एन ऑब्जेक्ट क्योंकि दोनों की डेटा टाइप अब एज सच हैं दोनों स्ट्रिंग जॉन इधर भी स्ट्रिंग है जॉन ऊपर भी स्ट्रिंग है लेकिन क्योंकि वो ऑब्जेक्ट हो गया है तो आप उसको डायरेक्ट कंपेयर नहीं कर सकते तो जब आप उस दोनों को आप कंपेयर करेंगे तो इट विल गिव यू अ रिजल्ट विच इज फॉल्स हालांकि आप एक्सपेक्ट कर रहे होंगे कि इसका रिजल्ट जो है वो ट्रू आना चाहिए सो दिस कुड बी द साइड इफेक्ट एग्जाम्पल ऑफ द साइड इफेक्ट देर आर क्वाइट अ फ्यू ऑल्सो बट नॉट पॉसिबल टू कवर ऑल हेयर ओके String properties and methods. We can have the primitive values like John that cannot have any property or methods because the properties and methods are related with objects. अगर हम इसको ऑब्जेक्ट डिक्लेयर करेंगे तो फिर हम इसके साथ प्रॉपर्टीज़ भी असाइन कर सकते हैं और मेथड्स भी असाइन कर सकते हैं प्रॉपर्टीज़ होता है कि जो वैल्यूज़ जो आप असाइन करते हैं वेरिएबल्स को उसको कहते हैं उसकी प्रॉपर्टीज़ और याद है मेथड्स किसे कहते हैं मैंने आपको बताया था कि मेथड्स आर बेसिकली द एक्शंस डेट आर परफॉर्म्ड ऑन द प्रॉपर्टीज ऑन द वेरिएबल्स और ऑन द ऑब्जेक्ट्स जो कि आप उसके मेंबर्स के ऊपर ऑब्जेक्ट के जो मेंबर्स हैं ना अब हर एलिमेंट जो है ना उसको मेंबर कहते हैं तो एवरी मेंबर कैन हैव अ प्रॉपर्टी मींस के वैल्यू असाइन टू दैट मेंबर एंड देन वी हैव सर्टन मेथड्स आल्सो मेथड्स आर द एक्शंस दैट कैन बी परफॉर्म्ड ऑन एलिमेंट्स ठीक है तो हम इसको फंक्शन नहीं कहते बल्कि इसको हम ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड की जबान में इसको हम मेथड्स कहते हैं तो फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे कह सकते हैं कि प्रॉपर्टीज़ कुड बी द लेंथ प्रोटोटाइप और कंस्ट्रक्टर्स मुख्तलिफ किस्म की आप प्रॉपर्टीज असाइन कर सकते हैं टू ए मेंबर और मेथड्स कुड भी हो सकता है कि करेक्टर एड करेक्टर कोड एड ये फंक्शंस हैं सारे के सारे जिसको हम मेथड्स कह सकते हैं स्ट्रिंग प्रॉपर्टीज एंड मेथड्स अब जो स्ट्रिंग्स की जो प्रॉपर्टीज हैं और मेथड्स हैं इंटरचेंजेबली दे आर यूजेबल और दिस इज अ लिस्ट विच यू कैन यूज और इसमें से कुछ मैं आपको करा भी चुका हूँ जैसे कि रिप्लेस है सर्च है और स्प्लिट है और लोअर है टू लोअर केस टू अपर केस और इसी तरीके से और भी हैं तो आप जो अपनी लैब कंडक्ट करेंगे उसमें आप इन सबको एक बार ट्राई ज़रूर कर लीजिएगा सो डैट यू कुड हैव अ बेटर अंडरस्टैंडिंग के ये कैसे फंक्शन करते हैं और क्या रिटर्न करते हैं और आप इसको कैसे यूज़ कर सकते हैं व्हेन दे विल बी एक्चुअली रिक्वायर्ड फॉर द मैनिपुलेशन Now, let's talk about the JavaScript numbers. मैंने थोड़ा सा टच किया था in my previous lecture, लेकिन today I'd like to talk about in much more detail, which is the JavaScript numbers. JavaScript has only one type of number. ठीक है अनलाइक दी अदर लैंग्वेजेस जैसा कि सी लैंग्वेज में आपने पढ़ा है int, integer, float, double और string यहाँ पर सारे के सारे दे आर कॉल्ड दी numbers और हम इनको कहते हैं कि literals या numeric literals so we can use the numeric literals for example we can say variable x is equal to 3.14 so you can use a number with decimals के लिए अब आपको float declare करने की ज़रूरत नहीं है जैसा कि C language में करना पड़ता है या आपको integer declare करने की ज़रूरत नहीं है अगर आप use करना चाहते हैं y is equal to 34 तो आप दोनों फ्लेक्सिबिलिटी के साथ बट यू हैव टू बी वेरी केयरफुल कि कहाँ पर आप डेसिमल पॉइंट के साथ यूज़ कर रहे हैं और कहाँ पर विदाउट डेसिमल पॉइंट यूज़ कर सकते हैं देन एक्स्ट्रा लार्ज और एक्स्ट्रा स्मॉल नंबर्स कैन आल्सो बी रिटर्न यूजिंग दी साइंटिफिक या एक्सपोनेंट नोटेशन और वो आपको बताया कि e टू दी पावर के तौर पर आप उसको यूज़ कर सकते हैं तो हम एग्जाम्पल है 1, 2, 3 एंड देन देर आर 5 जीरोज कैन ईजी बी रिटर्न एज 1, 2, 3 या 123 e टू दी पावर 5 तो ये हो जाएगा मल्टीप्लाई बाय 10 टू दी पावर 5 या आप मल्टीप्लाई बाय 10 टू दी पावर -5 और -5 में वो आप
जो लेफ्ट साइड के ऊपर आप जीरोस को डिजिट्स को पूरा करते हैं और प्लस के ऊपर आप राइट साइड्स के ऊपर डिजिट्स को पूरा करते हैं. तो जब हम ऊपर वाली एग्जांपल में कहते हैं e टू द पावर 5 मींस 10 टू द पावर 5, इट्स मीन के 123 के बार आपने 5 जीरोस लगाने हैं. और जब हम कहते हैं 123 e टू द पावर -5, तो फिर 123 को आपने लास्ट साइड से लेफ्ट के ऊपर गिनना शुरू करना है 3, 2, 1. अभी दो और चाहिए क्योंकि -5 है, तो इसका मतलब है हम दो जीरो और लगाएंगे, फिर डेसिमल पॉइंट लगाएंगे. तो बेसिकली ये आप यहाँ से काउंट करेंगे 1, 2, 3, 4, 5 और फिर ये आपका ये डेसिमल पॉइंट हो गया. तो ये है 10 टू द पावर -5 और ये है बाय डिफॉल्ट 10 टू द पावर +5. ठीक. JavaScript numbers are always 64-bit floating point. It's a big, big number. तो आपके पास problem नहीं है और आप आसानी से use कर सकते हैं high precision, जिसको के C language में double precision भी कहते हैं. So unlike many other programming languages, JavaScript does not define different types of number like integer, short, long, floating, etc. And even you can store the numbers just like के जिस तरह आप C में नंबर का स्टोर करते हैं डबल विद डबल प्रिसीजन फ्लोटिंग पॉइंट नंबर, तो ये नंबर भी उसी तरह स्टोर होते हैं. और ये दो पार्ट होते हैं ना, एक होता है फ्रैक्शन पार्ट और एक होता है उसका एक्सपोनेंट पार्ट. ठीक है, एक को कहते हैं मेंटीसा और दूसरे को कहते हैं एक्सपोनेंट. सो उसके भी क्या है, 64 बिट्स की डिस्ट्रीब्यूशन क्या है कि आपकी जो 52 बिट्स हैं, बिट्स 0 से लेके बिट 51 तक, ये कितनी बनी 52 बिट्स, ये यूज़ करते हैं फॉर द फ्रैक्शन पार्ट, क्योंकि उसमें पॉइंट डेसिमल के बाद बहुत आगे तक आपको एक्यूरेसी चाहिए होती है. डेसिमल पॉइंट के बाद अप टू 15 डेसिमल प्लेसेस तक ये आपको एक्यूरेसी प्रोवाइड करता है. और एक्सपोनेंट पार्ट के लिए इट रिजर्व 10 बिट्स 52 से लेके 62 तक. और जो लास्ट बिट है, लास्ट बिट कौन सी होगी, बिट नंबर 63, क्योंकि 64 बिट का नंबर होता है ना, तो उसको हम काउंटिंग शुरू करते हैं. LSB लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट इज 0 एंड द मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट जो होती है वो लास्ट बिट कौन सी होगी, बिट 63. तो जो लास्ट बिट है वो इंडिकेट करती है कि नंबर नेगेटिव है या पॉजिटिव है. इफ दिस मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट इज 0 देन द नंबर इज पॉजिटिव, एंड इफ द मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट दैट इज बिट नंबर 63 इज 1 देन द नंबर इज नेगेटिव. ठीक. तो ये उसका है 52 बिट्स 0 to 51. 11 बिट्स आर फॉर द एक्सपोनेंट, जो मैंने आपको कहा था जिसको हम एक्सपोनेंट कहते हैं, और 0 से 51 तक जिसको हम कहते हैं मेंटीसा, फ्रैक्शन पार्ट के भी यूज़ होता है, जिसको हम टेक्निकल टर्म में मेंटीसा कहते हैं. और उसको एक्सपोनेंट को हम एक्सपोनेंट ही कहते हैं, और साइन बिट जो है वो मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट है. अभी एग्जाम्पल है प्रिसिशंस की कि इंटीजर नंबर्स विदाउट अ पीरियड और एक्सपोनेंट नोटेशंस आर कंसिडर्ड एक्यूरेट अप टू 15 डेसिमल प्लेसेस, और इसको हम दूसरी लैंग्वेज में डबल प्रिसिशन कहते हैं. तो अगर आप देखें कि एक्स के बाद 15 टाइम्स 9 लगाया है तो वो ऐसे ही रहेगा, और अगर आप इसको इससे एक बड़ा कर देंगे तो फिर क्या होगा कि ये जो 999 है इसको राउंड ऑफ करके राउंड अप कर देगा, और जनाब इसके 1 से आगे उतने 9 आ जाएंगे, यानी कि वो एक डिजिट जो है वो हायर साइड के ऊपर वो 1 हो जाएगा. तो इस तरीके से वो उसको राउंड अप कर देता है. द मैक्सिमम नंबर ऑफ डेसिमल इज 17 बट द फ्लोटिंग पॉइंट अरिथमेटिक इज ऑलवेज 100% एक्यूरेट, और दी डेसिमल पार्ट इज ऑलवेज एक्यूरेट, लेकिन जो फ्रैक्शन पार्ट होता है ना उसमें थोड़ी सी मिस्टेक एरर आ जाती है. क्यों क्यों एरर आ जाती है भाई, वो इसलिए कि जो उसका इंटरनल स्टोरेज का जो मेथड है, जो मैकेनिज्म है, उस मैकेनिज्म की वजह से उसमें एक फ्रैक्शनल पार्ट ऐड हो जाता है. फॉर एग्जांपल अगर हम कहते हैं वेरिएबल एक्स इज इक्वल टू 0.2 + 0.1, तो जब इसको आप फ्लोटिंग में कन्वर्ट करेंगे ना, पहले उस फॉर्म के अंदर फिर उसको आप ऐड करेंगे, तो ये आ जाएगा 0.3 आंसर आना चाहिए, लेकिन ये आ जाएगा 0.3000 अप टू द लास्ट बिट के अंदर 4 आ जाता है. तो इस प्रॉब्लम को ऑल्दो इट्स अ वेरी नेग्लिजिबल नंबर, लेकिन वंस वी आर डीलिंग ऑन ए कंप्यूटर देन वी एक्सपेक्ट दैट द कंप्यूटर शुड हैव अ वेरी एक्यूरेट आंसर, एंड इट शुड हैव द एक्यूरेट आंसर. तो उसके लिए थोड़ा सा आपको अगर इसके से
قسم کی سچویشن میں ہم اس کو 10 سے ملٹیپلائی کر دیتے ہیں اور 10 سے ڈیوائیڈ کر دیتے ہیں یعنی کہ پھر اس کو 0.2 پلس 0.1 کو ہم دونوں کو 10 سے ملٹیپلائی کریں گے اور جو آنسر آئے گا اس کو 10 پہ ڈیوائیڈ کر دیں گے دونوں کو ایڈ کر کے 10 پہ ڈیوائیڈ کر دیں گے تو اٹ ول بی دا سیم تھنگ بٹ دا آنسر ول بی ویری ایکوریٹ وچ از ایکول ٹو 0.3 تو یہ جسٹ آپ کو شو کرنے کے لیے کہ کبھی آپ سمجھیں گے آپ کا جو سسٹم ہے از ناٹ پرووائڈنگ یو دی ایکچوئل ریزلٹ تو یہ بیسیکلی ہے اس الگوریدم کی وجہ سے جس میں ہم جو مینٹیسا ہے فریکشن پارٹ ہے وہ اس کے اندر سٹور کرتے ہیں سسٹم کے اندر اس کی وجہ سے انٹرنل سٹوریج کی وجہ سے یہ ایرر آ سکتی ہے Hexadecimal numbers are also allowed. JavaScript interprets numeric constant as hexadecimal if they are preceded by 0x. اگر 0x کے ساتھ آپ اس کو proceed کریں گے for example variable x is equal to 0xff اس کا مطلب ہے کہ this is the hexadecimal number ff. ff کا مطلب ہے کہ یہ 4 ونز اور 4181s ہیں اور جو نمبر آپ کا ڈیسیمل بنے گا وہ بنے گا 255 دی ڈیفالٹ ان دی جاوا اسکرپٹ از بیس 10 اور اگر آپ اس کے ساتھ 0x مینشن نہیں کر رہے تو وہ آٹومیٹیکلی جو ہے ڈیسیمل نمبر کنسیڈر ہوگا ایک چیز اور بھی ہے کہ اگر آپ نمبر جو ہے نا لیڈنگ زیرو کے ساتھ شروع کریں گے یعنی کہ اگر آپ نے 45 مینشن کرنا ہے اور آپ کہہ دیتے ہیں 045 تو یہ اس کو جاوا جو ہے ٹریٹ کرتا ہے ایز اے آکٹل نمبر تو آپ کو کنفیوژن ہو سکتا ہے اس لیے آپ کو ریکمینڈیڈ یہ ہے کہ جو لیڈنگ زیرو ہے اس کو مینشن نہ کریں ادروائز جو اس کو کنورٹ کرے گا وہ اگر فرض کیا آپ نے ٹو سٹرنگ میں کنورٹ کیا از یوز ٹو آؤٹ پٹ نمبرز ایز اے بیس 16 ہیگزا ڈیسیمل اور آکٹل اور ٹو یا اگر آپ اس کو ایسے پرنٹ کریں گے تو وہ آکٹل نمبر ٹریٹ ہوگا ٹھیک ہے اب ہم یوز کر سکتے ہیں ٹو سٹرنگ کو جو کہ کسی بھی نمبر کو کسی بھی بیس کے اندر کنورٹ کر کے دے سکتا ہے ایگزامپل ہے اس کی کہ فرض کیا وی ہیو ڈیفائنڈ اے نمبر 128 اگر آپ نے اس کو کنورٹ کرنا ہے ہیگزا ڈیسیمل میں تو آپ کہیں گے مائی نمبر وچ از آپ نے دیا ہوا ڈاٹ آپ میتھڈ کال کریں گے جو میں نے آپ کو شروع میں بتایا تھا ٹو سٹرنگ اور ود ان بریکٹ کون سی جو بیس آپ دینا چاہتے ہیں فرض کی اگر آپ 16 دیں گے تو یہ ہیگزا ڈیسیمل میں کنورٹ کر کے آنسر آپ کو 80 دے دے گا اور اگر آپ اس کو آکٹل میں کنورٹ کریں گے بیچ میں ود ان دی پیرنتھیسز آپ 8 پرووائڈ کریں گے تو اٹ ول گیو یو دی آنسر 200 اور یہ کس کا آنسر ہے 200 یہ ڈیسیمل 128 کا آنسر ہے اور اگر ڈیسیمل 128 کو یو وانٹ ٹو کنورٹ اٹ انٹو دا بائنڈری تو پھر یہ اس کا آنسر آ جائے گا یہ 7 0s and 1 اور یہ ہو جائے گا 128 ٹھیک نمبرز کین آلسو بی آبجیکٹس جس طرح اسٹرنگز جو ہے نا دیٹ کین بی آبجیکٹ اسی طرح نمبرز کین آلسو بی آبجیکٹس نارملی یو کریٹ اے نمبر لائک وٹرس ویریبل ایکس از اکول ٹو 1 2 3 بٹ اف یو وانٹ ٹو ڈکلیئر دی نمبر ایز این آبجیکٹ دین ہم کیا کرتے ہیں جب بھی ہم نے آبجیکٹ ڈکلیئر کرنا ہوتا ہے تو ہم نیو کی ورڈ یوز کرتے ہیں تو ہم اس کو کیسے کریں گے y از اکول ٹو نیو نمبر ود ان بریکٹ جو ہم نے نمبر دیا تو 123 ول بی ٹریٹڈ ایز این آبجیکٹ اور ایگزامپل دیکھ لیتے ہیں پہلا جو ہے وہ نمبر ہے اور دوسرا جو ہے وہ آبجیکٹ ہے ویسے ہی ہے جیسے میں نے آپ کو پچھلی ایگزامپل کرائی بٹ ڈونٹ کریٹ نمبر آبجیکٹس جو بات پہلے میں نے کہی تھی اسٹرنگس کے حوالے سے کہ ناٹ اونلی دے سلو ڈاؤن بٹ دے کین گیو یو آر ناسٹی ریزلٹس ایز ویل سو وہی ایگزامپل ہے جیسے کہ میں نے آپ کو اسٹرنگس میں بتایا تھا اسی طریقے سے آپ بالکل آپ اس کو بھی کر سکتے ہیں کہ ایک نمبر اور پھر اس کو آپ ایک آبجیکٹ ڈکلیئر کریں اور پھر جب ٹرپل ڈبل سائن کے ساتھ ایکول سائن کے ساتھ جب اس کو کمپیئر کریں گے تو وہ جناب آنسر جو ہے وہ اس کا فالس دے گا کیونکہ وہ اس کی آپ ڈیٹا ٹائپ جو ہے اس کو بھی کمپیئر کر دیتا ہے نمبرز پراپرٹیز آپ کو یاد ہے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آپ اس کے ممبرس کے ساتھ پراپرٹیز بھی یوز کر سکتے ہیں اور پراپرٹیز آر ہے کہ آپ کال کر سکتے ہیں میکس ویلیو مین ویلیو
negative infinity, positive infinity, not a number, NaN kya hai, not a number, or prototype and constructors. So number properties belongs to JavaScript's number object. Jab bhi hum usko as an object use karenge, to ye properties istemal ho sakti hai. These properties can only be accessed as number dot aur aage property. आप जो नंबर है इसका ना रैपर है ऑब्जेक्ट का NUMBER के साथ आप उसको यूज करेंगे और यूजिंग num डॉट मैक्स वैल्यू वे num इज द वेरिएबल एक्सप्रेशन और वैल्यू विल रिटर्न द अनडिफाइंड वैल्यू ओके बिकॉज द वैल्यू num इज ए वेरिएबल एक्सप्रेशन जिसको कि आप यूज कर रहे हैं एज ए इनपुट के तौर पर जैसे मैंने आपको पिछली केस में एक एग्जाम्पल बताई थी. ये मेथड्स हैं टू एक्सपोनेंशियल टू फिक्स टू प्रसिशन और ये उसके एग्जांपल्स दी हुई हैं वेरिएबल एक्स डॉट अब ये एक्स जो है ना ये नम है आपका नंबर है आपका एक्स डॉट वैल्यू ऑफ आपके उसकी वैल्यू जो है वो रिटर्न कर देगा 123 डॉट वैल्यू ऑफ इट विल रिटर्न 123 और 100 प्लस 23 वैल्यू ऑफ विल रिटर्न द सेम थिंग. तो अगर आप देखें कि यहाँ पर 123 है इसको आप x को भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं इस 123 को डायरेक्टली भी यूज़ कर सकते हैं विद इन पैरेंथेसिस और एक्सप्रेशंस भी यूज़ कर सकते हैं इन तीनों को आप यूज़ कर सकते हैं और फिर ये आपको वैल्यू ऑफ जो है इट विल ये वाला फंक्शन जो है वैल्यू ऑफ जो है विल गिव यू दी वैल्यू ऑफ दैट पर्टिकुलर फंक्शन जो है. और इसी तरह आप टू स्ट्रिंग की भी मैं आपको एग्जाम्पल करा चुका हूँ और प्रसिशन और फिक्स जो है ना वो आप खुद एक्सपेरिमेंट कीजिएगा. Next, talk about the JavaScript operators. JavaScript operators, we have seen an operator equal sign that is used to assign the value जो कि right side पे होती है उसको हम left के साथ उसको assign कर देते हैं. Plus sign to add the two values together. So the assignment operator is equal to is used to assign the value in JavaScript and arithmetic operator. ये फर्क है वो कहलाता है assignment operator और जो plus minus अभी बाकी भी हम list down करेंगे वो कहलाते हैं arithmetic operators. हैं दोनों के दोनों operators ही एक assignment operator है और एक arithmetic operator है. तो आप यहाँ पे देखें कि y is equal to 5 यहाँ पे equal जो है वो assignment operator है और तीनों के तीनों जो है वो असाइनमेंट ऑपरेटर हैं और जो प्लस साइन है एक्स इज इक्वल टू वाई प्लस जी ये एक अरिथमेटिक ऑपरेटर है. और आगे फर्दर एग्जांपल्स हम देखते हैं कि अरिथमेटिक ऑपरेटर्स आर यूज्ड टू परफॉर्म अरिथमेटिक बिटवीन द वेरिएबल्स एंड और वैल्यूज. आप वैल्यूज भी यूज कर सकते हैं और वेरिएबल्स भी यूज कर सकते हैं और वही स्टैंडर्ड हैं जो कि हमें मालूम है यूजुअली कंप्यूटर साइंस के या मैनेजमेंट साइंस के स्टूडेंट्स को पता है कि प्लस माइनस मल्टीप्लीकेशन डिविजन और मॉडुलस डेट इज इंटीजर रिमाइंडर और प्लस प्लस यूज फॉर इंक्रीमेंट ऑटो इंक्रीमेंट और माइनस माइनस इज यूज्ड एड फॉर ऑटो डिक्रीमेंट. और इसकी आगे एग्जांपल्स दी हुई है कि आप प्लस माइनस मल्टीप्लिकेशन डिवीजन को कैसे यूज़ कर सकते हैं और उसका रिजल्ट क्या आता है. वो अगर फ़र्ज़ किया कि जो आप ऑपरेशन ये परफॉर्म करेंगे तो एक्स की क्या वैल्यू होगी और वाई की क्या वैल्यू होगी वो लेफ्ट और राइट पे. इट्स वेरी सिंपल आई एम नॉट श्योर कि ये आपको नहीं आता होगा यकीनन आपको ये पता होगा सिवाय इसके कि इसको थोड़ा सा देख लेते हैं. ये जो है इंटीजर रिमाइंडर इसमें एक्स को एक्स इज इक्वल टू वाई डिवाइड बाई इंटीजर मॉडुलस वाई मॉडुलस टू इसको हम मॉडुलस कहते हैं. तो फाइव डिवाइड फाइव को टू पे डिवाइड करेंगे और इसका जो रिमाइंडर बचेगा वो इंटीजर रिमाइंडर वो वन बचेगा वो असाइन हो जाएगा एक्स को. तो एक्स इज इक्वल टू वन जो है ये एक चीज़ है जो कि थोड़ी सी रिवीजन की ज़रूरत थी. वाई वैसे का वैसे ही रहेगा और रेस्ट आपको पता है ये आप ऑलरेडी देख चुके हैं. एक्स इज इक्वल टू वाई प्लस प्लस इसको कहते हैं प्री इंक्रीमेंट इंक्रीमेंट बिफोर और इसको कहते हैं इंक्रीमेंट आफ्टर. तो वाई की वैल्यू को पहले आपने इंक्रीमेंट किया और एक्स को असाइन कर दिया तो वाई सिक्स हो गया और एक्स सिक्स हो गया. अब यहाँ पर आपने उसी को परफॉर्म कर रहे हैं कि वाई को पहले असाइन किया एक्स को फिर इंक्रीमेंट किया. तो सपोज़ अगर यहाँ पे वाई की वैल्यू 5 थी और हम यहाँ पे वाई को जब इंक्रीमेंट कर देंगे तो वाई हो जाएगा असाइन करेंगे पहले असाइन होगा
तो लिहाजा x इज इक्वल टू 5 हो जाएगा और बाद में इसको इंक्रीमेंट करेंगे तो 5 जो है वो 6 हो जाएगा. यहाँ पे भी y पहले साइन होगा तो सॉरी पहले डिक्रीमेंट होगा क्योंकि ये माइनस माइनस पहले है. डिक्रीमेंट बिफोर और ये है इंक्रीमेंट आफ्टर. तो पहले डिक्रीमेंट होगा y तो 5 से 4 हो जाएगा और ये साइन हो जाएगा x को. तो y यहाँ पे डिक्रीमेंट आफ्टर है, पहले 5 असाइन होगा x को और उसके बाद y डिक्रीमेंट होगा. सो जस्ट कुड बी अ क्विक रिवीजन. आगे चलते हैं. उसके बाद असाइनमेंट ऑपरेटर्स आर यूज्ड टू असाइन ए वैल्यू टू जावास्क्रिप्ट जिस तरह हम सी के अंदर यूज करते हैं. तो उसमें क्या करते हैं, हम कंबाइन कर लेते हैं. जिस तरह ये x प्लस वाई है, अगर इसको हम इस तरह भी लिख सकते हैं x प्लस इक्वल y, x माइनस y को इस तरह लिख सकते हैं x माइनस इक्वल y. तो वही काम आप यहाँ पर कर सकते हैं, सारे के सारे पांचों के पांचों ऑपरेटर्स के साथ आप वो काम कर सकते हैं. और ये जो है हम असाइनमेंट ऑपरेटर के साथ एक नोटेशन है जो कि सी लैंग्वेज के अंदर भी फैसिलिटी है, वही फैसिलिटी जो है आपको यहाँ पर जावा के अंदर भी मिल रही है. प्लस ऑपरेटर कैन ऑल्सो बी अप्लाइड ऑन टू द स्ट्रिंग्स ऑल्सो. जो आपको याद है लास्ट टाइम मैंने आपका एक पूछा भी था कि इसका क्या आंसर आएगा, एक क्विज पूछा था आपका, तो वो तो एक सिंपल हमने 5 और 7 को ऐड किया था और उसका आंसर जो मैंने आपको बताया था 57 आएगा या 52, मुझे भी याद नहीं. सो आप दो स्ट्रिंग्स को बड़े आसानी से ऐड कर सकते हैं. We can see that के here there should be a space between nice, very and nice there. So here should be a space also like there's some space use करके फिर उसको हम अगर plus plus करते हैं ना, ये plus text 1 plus space plus text 2, तो फिर आपका यहाँ पे जो है ना ये space आएगा, वरना ये साथ इसके concatenate हो जाएगा. ठीक. सो मेरा ख्याल है यहाँ पर वो वही बताने की कोशिश की थी, लेकिन थोड़ा सा करेक्शंस उसमें मिस हो गया है. बार आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन्ड इट टू यू. ओके, वी कैन ऐड नंबर्स विल रिटर्न द सेम थिंग. हमने ये क्विज हम पहले भी कर चुके हैं कि अगर x इज इक्वल टू 5 प्लस 5 और y इज इक्वल टू स्ट्रिंग 5 प्लस 5, तो पहले के केस में जो आंसर आएगा वो आंसर आएगा 10, दूसरे के केस में स्ट्रिंग के अंदर जब 5 ऐड करेंगे तो आएगा 55, और तीसरे के केस में जब आप ऐड करेंगे तो ये आ जाएगा हेलो 5. ठीक. तो इस तरीके से हम जो है इसको प्लस ऑपरेटर को स्ट्रिंग की कॉन्केटिनेशन के लिए भी यूज कर सकते हैं. जावास्क्रिप्ट मैथ ऑब्जेक्ट्स. ओके, हमने कुछ ऑब्जेक्ट्स की बात नंबर्स के साथ की थी, लेकिन अब हम उसको थोड़ा सा डिटेल के साथ हम देखना चाहते हैं कि हमारे पास क्या क्या मैथमेटिकल फंक्शंस जो हैं वो अवेलेबल हैं. द मैथ ऑब्जेक्ट अलाउज यू टू परफॉर्म मैथमेटिकल टास्क ऑन नंबर्स. द मैथ ऑब्जेक्ट इंक्लूड्स सेवरल मैथमेटिकल मैथड्स. मैथड्स मीन ये फंक्शंस. वन कॉमन यूज ऑफ मैथ ऑब्जेक्ट इज टू क्रिएट अ रेंडम नंबर. और अभी आपको बाकी भी दिखाएंगे, लेकिन आप यहाँ पर जो है इसको यूज कर सकते हैं टू क्रिएट अ रेंडम नंबर. और इफ यू यूज मैथ डॉट रेंडम दैट विल रिटर्न अ रेंडम नंबर. सो मैथ हैज नो कंस्ट्रक्टर, ऑल मैथड्स कैन बी यूज विदाउट क्रिएटिंग अ मैथ ऑब्जेक्ट फर्स्ट. जरूरी नहीं है कि आप पहले, अच्छा अगर पता नहीं आपने ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड नहीं पढ़ी होगी लैंग्वेज, तो मैं आपको कंस्ट्रक्टर का एक लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूँ. इट्स बेटर के मैं उसको थोड़ा सा एक मिनट में थोड़ा एक्सप्लेन भी कर दूँ. जब हम कहते हैं ना कि x इज इक्वल टू न्यू नंबर, तो हम क्या करते हैं, ऑब्जेक्ट बनाते हैं. हम क्या करते हैं, एक ऑब्जेक्ट बनाते हैं, जो मैं आपको दो दफ़ा बता भी चुका हूँ कि अगर हम स्ट्रिंग चाहें तो स्ट्रिंग ऑब्जेक्ट बना सकते हैं, नंबर ऑब्जेक्ट बना सकते हैं. तो जब हम कॉल करते हैं x इज इक्वल टू न्यू, आगे ऑब्जेक्ट बयान करते हैं कोई, चाहे वो स्ट्रिंग हो चाहे वो नंबर हो, तो ऑब्जेक्ट बन जाता है. तो बाई डिफॉल्ट क्या होता है कि वो उसका ऑब्जेक्ट जब बनता है उसका एक कंस्ट्रक्टर कॉल होता है. वो कंस्ट्रक्टर क्या करता है कि सिस्टम को तमाम डिटेल्स प्रोवाइड कर देता है कि दिस इज एन ऑब्जेक्ट, और वो उसके अंदर वो तमाम चीज़ें
جوائن کر دیتا ہے جس میں کہ اس کے ممبرز اور اس کے میتھڈز اور اس قسم کی جو بھی چیزیں جو کہ آپ نے ڈیفالٹ بتائی بھی ہوتی ہیں جس کو ہم کنسٹرکٹر کہتے ہیں اس کی ہیلپ سے وہ آبجیکٹ کریئٹ ہو جاتا ہے لہٰذا پلیز کنفیوز نہ ہو آپ عام زبان میں یہ سمجھیں کہ کسی بھی نمبر کو آبجیکٹ بناتا ہے یا سٹرنگ کو آبجیکٹ بناتا ہے اور یہ کام جو ہے ایک ڈیفالٹ کنسٹرکٹر کی مدد سے کیا جاتا ہے ٹھیک ہے اور ہم یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ all methods can be used without creating a math object first یعنی کہ اس کے لیے کوئی constructor کی ضرورت نہیں ہوتی ٹھیک ہے آپ confused نہ ہوئیے گا constructor سے سو math.min اب math جو ہے وہ آپ کا reserve word ہے جس کی مدد سے آپ اس کے function کو اس کے method کو call کر سکتے ہیں تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ نے min کو بھی call کر بیا اور it will return minus 8 is the minimum number تو it will return minus 8 اور اگر آپ اس کا max نکالیں گے تو obviously 150 is the maximum number تو it's not really difficult آپ اس کو تمام parameters جو ہیں numbers کو pass on کر دیں وہ آپ کو minimum اور maximum نکال دے گا اور اگر شاید ایک random کی بھی example ہے کہ math.random جو ہے صرف پہلے بھی میں نے آپ کو دکھایا تھا لیکن کوئی بھی پاس آن کر دیا تھا کیونکہ there might be confusion بیسیکلی یہ جو رینڈم نمبر جنریٹ کرتا ہے نا یہ جنریٹ کرتا ہے between 0 and 1 اچھا 0 and 1 جو ہے اس کی بھی ایک بڑی سائنس ہے کہ کیوں 0 اور 1 کے درمیان ہوتا ہے وہ ایک فریکشنل پارٹ ہوتا ہے اچھا اس فریکشنل پارٹ کو اگر آپ نے نمبر کو جنریٹ کرنا ہے between 0 to 10 ایک رینڈم نمبر جنریٹ کرنا ہے تو آپ کیا کرتے ہیں کہ اس رینڈم فریکشن نمبر کو کال کرتے ہیں اور اس کو ملٹیپلائے کر دیتے ہیں 10 کے ساتھ تو جو پوائنٹ کے بعد جو ڈیجٹ آیا ہوتا ہے نا وہ ڈیجٹ جو ہے نا آپ کو مل جاتا ہے جناب کہاں پر مل جاتا ہے وہ آپ کو مل جاتا ہے ایز اے فرسٹ ڈیجٹ تو آپ نے اگر 0 سے 10 تک کرنا ہے تو آپ کو پتا ہے فریکشنل پارٹ میں بڑے سے بڑا نمبر کیا آئے گا 0.9 پوائنٹ نائن کو جب آپ ملٹیپلائی کریں گے 10 سے تو 9 بن جائے گا تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ 0 سے لے کے 9 تک آپ رینڈم نمبر جنریٹ ہو گئے اور اگر آپ نے 10 کو بھی شامل کرنا ہے بیچ میں تو آپ کیا کریں گے کہ اس کو 10 سے ملٹیپلائی کر کے پلس 1 ایڈ کر دیں گے یعنی کہ اگر آپ نے رینڈم نمبر جنریٹ کرنے ہیں 0 سے 99 تک تو آپ اس کو ملٹیپلائی کریں گے 100 سے لیکن اگر آپ نے اس کو 0 سے 100 تک جنریٹ کرنے ہیں تو پھر آپ جو بھی آنسر آئے گا اس کو 10 سے ملٹیپلائی کر کے جب آپ 1 ایڈ کر دیں گے پھر 0 مس کر دیں گے آپ کیونکہ جب 1 ایڈ ہو جائے گا تو 0 میں 1 ایڈ کریں گے تو 1 بن جائے گا تو between 1 to 100 کرنا ہے تو plus 1 ایڈ کر دیں اور within 100 کرنا ہے تو 0 سے لے کے 99 تک آپ لے سکتے ہیں ملٹیپلائی by 100 یہ تھوڑی سی ایک ٹرک ہے آپ پھر اس کو راؤنڈ بھی کر سکتے ہیں 4.7 کو راؤنڈ کریں گے تو ظاہر ہے 5 جو ہے ریٹرن کر دے گا اور 4.4 کو راؤنڈ کریں گے تو وہ 4 آنسر آ جائے گا اسی طریقے سے ہم سیونگ بھی کر سکتے ہیں سیونگ کہتے ہیں کہ نیکسٹ جو نیرسٹ نیکسٹ ہائر نمبر ہوتا ہے اپ جو ہے وہ آپ کو ریٹرن کر دیتا ہے تو math.saving آگے نمبر آپ ڈال دیں تو it will return 5 اوکے چلیں جی اب آگے پڑھتے ہیں جاوا سکرپٹ ڈیٹس the date object is used to work with the date and time اس کے ہمیں بڑی زیادہ ضرورت پڑتی ہے کہ because we have to face the situation where the date and the time play a very pivotal or important role in manipulating the script also اور پھر آپ time کے حساب سے communicate کرنا چاہتے ہیں اپنے clients کے ساتھ بھی تو آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ دن کا کون سا time ہے یا date کون سی ہے تو تاکہ آپ اس کو time stamp اگر آپ نے use کرنی ہے time tag آپ نے use کرنا ہے تو پھر آپ کو date چاہیے لکی ہوئی جو date ہے یہ آپ کو date کے ساتھ time بھی دیتی ہے بلکہ یہ time جو ہے آپ کو بہت accurate ملی سیکنڈز کے اندر یہ time دیتی ہے اور usually it's a big integer number جو کہ ہے time since جو initialize کیا تھا 1970 میں 1st July 1970 سے onward وہ ملی سیکنڈز ہوتے ہیں پھر آپ اس سے multiply کرنے کے بعد numbers کو آپ date اور time اور ملی سیکنڈز بنا یہ ہوئے جب آپ نے ماسٹر کلوک کو انیشیوائز کیا تھا اس ڈیٹ سے اس کو مینٹین کیا جاتا ہے سو آپ ڈیٹ کو ایز این آبجیکٹ کریئٹ کر سکتے ہیں بائی یوزنگ اے کی ورڈ نیو ڈیٹ اور پھر آپ اندر ڈیٹ کا سٹرنگ دے سکتے ہیں جس سے کہ آپ ڈیٹ کریئٹ کرنا چاہتے ہیں
अब ये जो स्ट्रिंग है इसके अंदर आप दे सकते हैं ईयर मंथ डे आवर्स मिनट सेकंड्स एंड मिली सेकंड्स. तो ये सारे मिली सेकंड्स को कन्वर्ट करने के बाद आपको ये सारे पूरे का पूरा टाइम स्टैम्प जो है जिसमें आपके पास डेट और टाइम दोनों के दोनों मौजूद होते हैं ये आपको फैसिलिटेट करता है. इट्स अ वेरी वेरी पावरफुल फैसिलिटी. Most parameters in the date object are optional, but not specifying these object means के आप ऐसा नहीं है कि आप date जो है वो आप को मिलेगा नहीं. आप उसको default जो है और वो आप उसको pass कर सकते हैं. Means कि आप कोई आप उसको argument ना pass करें, yet it will return the date आपको जो कि आपको चाहिए. So once a date object is created, a number of methods allow you to operate on it. Most of these methods allow you to get and set the year, month, date, hour, time, minutes, seconds, maybe seconds, sab cheeze aap usko manipulate kar sakte hain. Aur by default it's a universal time also, or you can just pick use the local time also, because ye aapke local computer clock se pick karta hai information ko. All dates are calculated in milliseconds. और मैंने आपको बताया कि ये जब clock initialize हुई थी उस date से है. और जो format है उसका वो year है, फिर उसके बाद date है, फिर उसके बाद जो time है वो hours, minutes and seconds है. और इसके examples अगर हम देख लें तो समझ में आ जाएगा. Some examples of initializing a date. Today is equal to new date. और यू कैन से डैट इनिशियलाइज अगर आप खुद करना चाहें तो आप दे सकते हैं, डेट आज की दे सकते हैं. और इसी तरीके से न्यू डेट आप इस तरह भी दे सकते हैं, ईयर और मंथ और डे. और आप इस चाहें तो फिर आप उसको यूज़ करके खुद अगर आप अपना टाइम यूज़, एक तो सिस्टम से डेट आप मांग सकते हैं और एक डेट जो है वो आप ले सकते हैं, आप बाकायदा इनिशियलाइज कर सकते हैं डेट और टाइम जो कि आप देना चाहें. We can easily manipulate the date by using the methods available for date object. Okay. In the example, यहाँ पे देख लेते हैं. ये थोड़ा सा मैं आपको explain कर दूँ. ये एक specific date है, वो हमने assign की है. और यहाँ पर हम कहते हैं variable my date is equal to new date. यहाँ पे आपने इसको initialize किया. और फिर हम यहाँ पे कहते हैं my date dot set full year. ये आपने यहाँ पे हमने इसको डेट ऑब्जेक्ट बनाया माई डेट. और आपने कहा कि ये न्यू डेट मीन्स दिस इज माई डेट इज एन ऑब्जेक्ट. फिर इस ऑब्जेक्ट को आपने असाइन किया, इनिशियलाइज किया विद दिस. ठीक हो गया. और अब हम इसको यूज कर सकते हैं यहां पर दो ही चीज इस अंदाज में कि ये ऑब्जेक्ट है सेट डेट माई डेट डॉट गेट डेट. अब ये जो गेट डेट है ना ये आपको सिस्टम से डेट ला कर देगा. एक तो ये था ना कि यहां पे हमने इसको खुद से एक डेट असाइन कर दी थी. अब यहां पर ये है कि ये एक्चुअल डेट लेकर आ रहा है और प्लस फाइव भी कर रहे हैं, यानी कि आज की डेट जो भी आएगी उसके अंदर फाइव डेज जो है वो उसके अंदर एड ऑन कर रहे हैं आप प्लस फाइव. ओके, डेट क्योंकि डे के ऊपर चेंज होती है ना, तो इसलिए प्लस फाइव का मतलब आपने ये भी जेहन में आ सकता है कि आर्स क्यों नहीं है, मिनट्स क्यों नहीं है, ईयर्स क्यों नहीं है. लेकिन नॉर्मली जब आपकी डेट से नई डेट चेंज होती है तो आपका ईयर वगैरह तो कांस्टेंट रहता है, अनलेस अंटिल को एक स्पेसिफिक रीजन में जाने के बाद चेंज होती है. और वो भी ये खुद ब खुद चेंज करेगा आज की डेट के अंदर, यानी कि अगर आपका साल चेंज हो जाएगा इस प्लस फाइव के साथ तो सर्टनली इट विल डू इट बाई इट सेल्फ ऑटोमेटिक. और अगर मंथ चेंज हो जाएगा तो इट विल डू इट ऑटोमेटिकली आज की डेट के हिसाब से अगले पांच दिन आप उसके अंदर ऐड कर रहे हैं. आगे चलते हैं भाई. यू कैन कंपेयर द टू डेट सिमिलरली. एक्स इज इक्वल टू न्यू डेट एक्स डॉट, आप उसको इनिशियलाइज कर सकते हैं. फिर आप यहां पर एक, अब ये मैंने भी आपको नहीं पढ़ाया, ये भी थोड़ी देर तक आपको कराऊंगा ये जो इफ स्टेटमेंट है ना. लेकिन आप इसी याद देखें कि इफ एक्स इज ग्रेटर देन टुडे, टुडे हमने क्या डिफाइन किया था यहाँ पर वेरिएबल टुडे इज इक्वल टू न्यू डेट. तो टुडे कंटेन्स आज की डेट. फिर आप कह रहे हैं कि अगर ये जो एक्स है जो कि हमने डिफाइन किया 14 0 21 100, ये जीरो तो नहीं होना चाहिए था यहाँ पर, फर्ज किया 14 जनवरी है, 01 करना चाहिए था हमें.
ठीक है ना. तो 2100 01, 14 इज 14 January 2100, ठीक हो गया. तो ये हमने x को इनिशियलाइज किया था. अगर हमने कहा कि x इज ग्रेटर देन टुडे तो वेटिंग फॉर द डे 14 January 2100, और एल्स अगर हम इस डेट से आगे निकल गए हैं तो 14 January 2100 हैज पास्ड अवे. बहुत अच्छी एग्जांपल नहीं है लेकिन बेसिकली एग्जांपल ऐसी है कि जिससे आपको एक्सप्लेन करें कि आप डेट को भी डेट के ऊपर भी चेक जो है वो लगा सकते हैं. बूलियंस, बूलियन क्या होता है? फॉल्स, ट्रू और फॉल्स, जीरो और वन, यस और नो. आप इसको मल्टीपल तरीके से जिस तरह चाहें यूज कर सकते हैं लेकिन यहां पर हमारे केस में जो हम यूज करेंगे वो ट्रू और फॉल्स के लिए हम इसको यूज करेंगे. सो वी कैन यूज दिस बूलियन फंक्शन बी डब्ल्यू एल ई एन विद इन पैरेंथेसिस फंक्शन टू फाइंड आउट इफ द एक्सप्रेशन ऑफ वेरिएबल इज ट्रू और फॉल्स. और उसके लिए तीनों ऑप्शन हैं आपके पास. पहली ऑप्शन ये है कि आप बूलियन यूज करवें और फिर उसके बाद आप अंदर उसके एक्सप्रेशन दे दें, इट विल रिटर्न ट्रू. दूसरी ऑप्शन आपके पास क्या है कि आप बूलियन यूज ना करें, विद इन पैरेंथेसिस यूज करवें. और तीसरी ऑप्शन ये है कि डायरेक्ट एक्सप्रेशन यूज करवें. तीनों जो है वो जो स्क्रिप्ट है जावास्क्रिप्ट जो है वो तीनों को एक ही तरीके से इंटरप्रेट करेगा. और इट विल रिटर्न डिपेंडिंग अपॉन द वैल्यू ऑफ द एक्सप्रेशन, इट विल रिटर्न ट्रू और फॉल्स. ओके, यू कैन कंपेयर रियल वैल्यूज. अब यहाँ पर थोड़ा सा हमें देखना है जो कि मैं भी आपको बताता हूँ कि ये फॉल्स किसे कहेगा और ट्रू किसे कहेगा, वो मेरे ख्याल में नेक्स्ट एग्जांपल के अंदर यहाँ इस पेज में देखते हैं. बूलियन जो है वैल्यू जीरो जो है इज फॉल्स. अगर वैल्यू जीरो है तो हम उसको फॉल्स कहते हैं. सो बूलियन वैल्यू जीरो और माइनस जीरो दोनों, यानी कि अगर जीरो के साथ भी अगर माइनस आ गया है लिख दिया आपने तो दोनों सूरतों में इट इज ट्रीटेड एज फॉल्स. सो वेरिएबल एक्स इज इक्वल टू माइनस जीरो विल रिटर्न फॉल्स और एन एम्प्टी वेरिएबल विल आल्सो रिटर्न फॉल्स और अदरवाइज अदरवाइज दीज ऑल वैल्यूज जो हैं दे विल क्रिएट अ वैल्यू. ठीक है, दे विल क्रिएट अ वैल्यू और जो भी कंप्यूट होगी वैल्यू और उसकी बेसिस के ऊपर जो भी वैल्यू कंप्यूट होती है वो डेट विल रिटर्न अ ट्रू वैल्यू. ओके, और ये जो जीरो आ जाता है या माइनस जीरो आ जाता है उसको हम कहते हैं फॉल्स. द बूलियन वैल्यू कुड बी अनडिफाइंड इज ऑल्सो कंसिडर्ड एज फॉल्स. फॉर एग्जाम्पल वेरिएबल एक्स, अब बूलियन एक्स, अब आपने एक्स को तो इनिशियलाइज नहीं किया तो इट इज अनडिफाइंड, तो अनडिफाइंड विल रिटर्न फॉल्स. सिमिलरली वेरिएबल एक्स इज इक्वल टू नल और नल जो है वो जीरो के बराबर होता है तो इट विल आल्सो रिटर्न एज फॉल्स. और अगर आप इनिशियलाइज कर देंगे कि वेरिएबल एक्स इज इक्वल टू फॉल्स, अगर फॉल्स से इनिशियलाइज किया तो ऑब्वियसली आंसर जो है हमारा वो फॉल्स आएगा. इसी तरीके से दी बूलियन वैल्यू ऑफ नॉट अ नंबर इज ऑल्सो फॉल्स, यानी कि अगर आप 10 को डिवाइड कर रहे हैं स्ट्रिंग के साथ तो इट विल नॉट बी अ नंबर, इट विल इट इज कॉल्ड नॉट अ नंबर NaN, और NaN का जो जवाब आएगा वो भी जवाब आएगा फॉल्स. तो ये जहन में रखना है कि फॉल्स जो आंसर जो है वो कहाँ कहाँ पर आप इनकाउंटर कर सकते हैं और उसके भी अगर आपका अनडिफाइंड वेरिएबल है या नॉट अ नंबर है या आपने उसको बूलियन नल डिक्लेयर किया हुआ है डेट शुड रिटर्न अ वैल्यू इक्वल टू फॉल्स. अब आ गया जी कंपैरिजंस. इफ से जाने से पहले हम कंपैरिजन को देख लेते हैं. लॉजिकल ऑपरेटर्स आर यूज्ड टू टेस्ट ट्रू और फॉल्स, अगर हमने इसको टेस्ट करना है दो वैल्यूज को. सो द कंपैरिजन ऑपरेटर्स आर यूज्ड इन लॉजिकल स्टेटमेंट्स, यानी कि एक स्टेटमेंट को दूसरी स्टेटमेंट के साथ आपने कंपेयर करना है. सो दे कैन हैव थ्री वैल्यूज, दे कैन बी इक्वालिटी और ग्रेटर और लेस. और ये तो आता है आपका अरिथमेटिक कंपैरिजन के पॉइंट ऑफ व्यू से. और अगर हम उसको दो वैल्यूज को कंपेयर कर सकते हैं तो दे कुड बी हैव ट्रू और दे कुड बी वी कुड हैव अ वैल्यू इक्वल टू फॉल्स. इसको थोड़ा सा मिक्सअप नहीं करते, हम इसको एग्जाम्पल्स की मदद से देख सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल अगर हम कहते हैं कि एक्स इज इक्वल टू फाइव तो फिर हमारे पास कंपैरिजन जो है वो हमें क्या रिजल्ट देगा. अब यहाँ पर हमारे पास जो कंपैरिजन के लिए जो लॉजिकल यहाँ पर जो ऑपरेटर्स हैं, कंपैरिजन ऑपरेटर्स जो हैं जो कि कंपेयर करते हैं, इक्वल टू एक्स इक्वल इक्वल एट
फॉल्स, क्यों? क्योंकि एक्स की वैल्यू हमने पीछे बताई थी, सपोज एक्स इज इक्वल टू, हमने कहा कि एक्स इज इक्वल टू 5, ठीक, तो यहां पे एक्स इज इक्वल टू 5 ट्रू. अच्छा, ये मैंने आपको बताया था कि एक स्पेशल कंपैरिजन है, ये कंपैरिजन है एग्जैक्टली इक्वल टू. एग्जैक्टली इक्वल टू और इक्वल टू में फर्क क्या है? एग्जैक्टली इक्वल टू के अंदर ना सिर्फ ये कि वैल्यू इक्वल होनी चाहिए बल्कि डेटा टाइप भी इक्वल होना चाहिए. रिपीट अगेन, वैल्यू भी इक्वल होनी चाहिए और डेटा टाइप भी सेम होना चाहिए. यानी कि अगर दो स्ट्रिंग्स को कंपेयर कर रहे हैं तो स्ट्रिंग स्ट्रिंग कंपेयर होगा, स्ट्रिंग को नंबर के साथ कंपेयर नहीं कर सकते. अगर एक्स इज इक्वल टू, यहां पर अगर देखें कि हम कंपेयर कर रहे हैं कि क्या दे आर एग्जैक्टली, अगर यहां कंपेयर करते हैं, पहले हम कहते हैं कि जनाब एक्स इक्वल इक्वल 5, तो इट विल रिटर्न 5, जैसे कि इसने ये कहा था. ये एग्जैक्टली इक्वल टू 5, यानी कि आपको उसकी वैल्यू के साथ कंपेयर कर रहे हैं, 5 के साथ. अच्छा, ये भी वही है, लेकिन यहां पे हम स्ट्रिंग के साथ कंपेयर कर रहे हैं और पूछ रहे हैं कि एक्स इज एग्जैक्टली इक्वल टू स्ट्रिंग 5, तो आंसर विल बी इक्वल टू नॉट ट्रू बल्कि आंसर विल बी इक्वल टू फॉल्स. समझ में आया? एग्जैक्टली इक्वल टू क्या मतलब है कि 5 तो है लेकिन एग्जैक्टली 5 नहीं है, क्योंकि ये जो 5 है ये स्ट्रिंग है और जो हमने इनिशियलाइज किया हुआ है वो न्यूमेरिक वैल्यू है 5 की. सिमिलरली नॉट इक्वल टू, बाकी आसानी है भाई, ये वही है. एग्जैक्टली नॉट इक्वल टू, क्योंकि ये जो दो दफा यूज करते हैं ना, ये जरा जोर डालने के भी, एक्स इज एग्जैक्टली नॉट इक्वल टू 5, यस इट इज ट्रू. इट इज नॉट इक्वल टू 5, फॉल्स, क्योंकि इट इज इक्वल टू 5 है. फिर आगे आपको पता ही है, ग्रेटर देन और सॉरी लेस देन और ग्रेटर देन इक्वल टू और लेस देन इक्वल टू, मेरा कहाँ गया, ये रहा. ठीक, इस तरीके से तो हम कर सकते हैं और ये सारे के सारे कंपैरिजन जो है अरिथमेटिक कंपैरिजन करने जा रहे हैं, तब हम इसको इस तरीके से कंपेयर करते हैं. अब हमने लॉजिकल कंपैरिजन भी कर सकते हैं, वो कैसे करते हैं वो अभी आपको थोड़ी देर में वो भी बताते हैं. So comparison operators can be used in conditional statements to compare value and then take action. If age is less than 18, text is equal to too young. अब साथ ही arithmetic comparison आपने किया और इसके साथ ही हमने action भी perform कर दिया. ये भी हम कर सकते हैं script के अंदर. यानी कहते हैं if age is less than 18, then आपको ना वो फोर्ट्रान में या बेसिक में यूज करते हैं इफ दिस देन दिस, ठीक है, या सी के अंदर इफ दिस उसके आगे स्टेटमेंट डाल देते हैं. तो यहाँ पे कुछ आप बड़े आराम के साथ कंपैरिजन अगर ट्रू हो तो नेक्स्ट स्टेटमेंट जो है वो आप साथ के साथ आप उसके अटैच कर सकते हैं, टेक्स इज इक्वल टू टू यंग. ठीक, और अगर इसको हम थोड़ा सा और देखें कि अब हम अगर कंपेयर करने के लिए, जो मैं आपको भी थोड़ी देर पहले बात कर रहा था कि आपको लॉजिकल कंपैरिजन भी करना है, इससे पहले हमने अरिथमेटिक कंपैरिजन किया था. अब अगर हम दो वैल्यूज को कंबाइन करते हैं, फॉर एग्जांपल एक्स इज इक्वल टू 10 और वाई इज ग्रेटर देन 1, लेकिन हम कहते हैं कि x less than 10 हो एंड y greater than 1 हो, तो ये जो एंड वाली बात हम कर रहे हैं ये है लॉजिकल ऑपरेटर, एंड और नॉट. और इसके लिए ऑपरेटर जो हम यूज करते हैं वो यूज करते हैं डबल एम्परसेंट एंड के लिए, डबल पाइप हम और के लिए, और साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन हम यूज करते हैं नॉट के लिए. तो हम यहां पे कह सकते हैं कि सपोज एक्स की वैल्यू 6 है, वाई की वैल्यू 3 है, तो इसका जवाब क्या आएगा? इफ एक्स इज लेस देन 10, यस एक्स इज लेस देन 10, एंड वाई इज ग्रेटर देन 1, यस वाई इज ग्रेटर देन 1, दोनों ट्रू हैं. और एंड के केस में ए और बी जिसके बीच में आप एंड यूज कर रहे हैं, ये जो एंड यूज कर रहे हैं ये वैल्यू भी ट्रू होनी चाहिए और ये वैल्यू भी ट्रू होनी चाहिए, तब आपका आंसर ट्रू आएगा. और अगर इन दोनों में से एक भी वैल्यू फॉल्स हो तो ये आपका आंसर जो है फॉल्स हो जाएगा. यानी कि अगर एक्स की वैल्यू होती एक्स इज लेस देन 5 एंड वाई इज ग्रेटर देन 1, अगर एक्स इज लेस देन 5 होता यहां पर तो फिर इसका जवाब होता फॉल्स. फॉल्स एंड ट्रू, आंसर हमारा फॉल्स आना था. ठीक है, तो इसी तरीके से और के केस में दोनों में से कोई एक भी ट्रू हो जाए तो आंसर हमारा ट्रू आ जाता है. लेकिन एक्स इक्वल इक्वल 5, दिस इज फॉल्स, और वाई इक्वल इक्वल 5, दिस इज ऑल्सो फॉल्स.
false or false answer is equal to false. लेकिन मैंने आपको एक बात बताई कि अगर इन दोनों में से कोई एक भी true हो जाता तो हमारा answer जो है वो true आता. अब इसको हमने कहा x equal equal y not. हमने दोनों को कहा कि x और y क्या आपस में equal है, not equal, क्योंकि हमने यहाँ पे equal sign को test करके पीछे not लगा दिया. x and y are not equal. इसको हम दोनों तरह से भी कर सकते थे, हम इसको इस तरह भी कर सकते थे x is not equal to y, लेकिन फिर ऐसी सूरत में ये हमारा arithmetic test हो जाता. हमने क्या किया कि इस test को किया, इसका answer जो भी आया उसको हमने reverse कर दिया. x equal to y, इसका answer आया false. False को invert किया, not false, answer is equal to true. ये answer equal to true. ठीक है भाई, इसकी थोड़ी सी practice कर लीजिएगा क्योंकि it's very important that you should have a very good understanding of these logical operators. Condition operators, ये भी एक बड़ा मज़े का है कि इसमें हम क्या करते हैं कि when we compare, यहाँ पर हम किसी भी variable का answer यहाँ पर हम pick कर सकते हैं, provided कि यहाँ पर हम test करते हैं उसके बाद क्वेश्चन मार्क. ये दिस इज द सिंटेक्स, स्टैंडर्ड सिंटेक्स है ये. दिस क्वेश्चन मार्क एंड कोलन, इन दोनों को मिला के जो बनता है उसको कहते हैं कंडीशनल ऑपरेटर. और हम व्हाट वी डू, वी मेक अ कंपैरिजन हियर. इफ द आंसर इज ट्रू देन दिस इज द वैल्यू दैट इज असाइंड टू द आंसर दैट इज रिटर्न टू द लेफ्ट हैंड साइड. एंड इफ द आंसर इज इक्वल टू फॉल्स देन द सेकेंड वैल्यू आफ्टर द कोलन जो है अगर फॉल्स हो जाए तो वैल्यू टू विल बी असाइंड टू वेरिएबल नेम. और अगर ट्रू हो जाए कंडीशन जो है यहां पर, अगर ये कंडीशन ट्रू हो जाए तो वैल्यू वन विल बी असाइंड टू दिस वन, और अगर कंडीशन फॉल्स हो जाए तो वैल्यू दिस विल बी असाइंड टू वेरिएबल नेम. ओके, अब हम चेक करते हैं कि इफ एज इज लेस देन 18. ओके, अगर हमने एज को डिफाइन किया है कहीं पीछे और हम कहते हैं कि इफ एज इज लेस देन 18 तो इट विल रिटर्न टू यंग, और इफ एज इज नॉट लेस देन 18 तो हम कह सकते हैं कि ओल्ड एनफ. तो यहां पर जो वेरिएबल है, यहां पर जो भी आएगा उसकी वैल्यू होगी या तो आएगी टू यंग और या आएगी ओल्ड एनफ. और किस बेस पर आएगी कि अगर आपने यहां पे एज जो है इसको एक इनिशियल वैल्यू जो है यहां पर असाइन की हुई है, देन इट विल मेक अ कंपैरिजन एंड आफ्टर मेकिंग द कंपैरिजन देन इट विल गिव यू द रिजल्ट. थोड़ी सी स्पीड तेज करते हैं भाई. Conditional statements are used to perform different actions based upon different conditions. अच्छा, ये आपको if statement है, हम एक if statement के बाद हम एक value को compare कर सकते हैं और उसके बाद अगर वो true हो तो set of instruction execute हो सकती हैं. फिर हम क्या कर सकते हैं, if and else combination बना सकते हैं. if this तो अब वो सेट ऑफ स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करेगा, अदरवाइज एल्स जो भी सिचुएशन हो दूसरे सेट को एग्जीक्यूट कर देगा. तीसरा क्या है कि इफ के अंदर इफ, जिसको नेस्टेड इफ कहते हैं, इफ दिस देन दिस एल्स इफ, फिर एक इफ के अंदर एक और इफ, फिर उसको भी उसी तरीके से हम यूज कर सकते हैं. इसको हम कहते हैं नेस्टेड इफ. और इसके बाद यह है कि अगर हमने डिसीजन लेना हो ऑन सर्टन ऑल्टरनेटिव्स, काफी सारे ऑल्टरनेटिव्स के साथ, तो हम उसकी बजाय हम यूज करते हैं स्विच स्टेटमेंट. और इसको मैं आप एग्जांपल्स की मदद से बजाय इसके यहाँ एक्सप्लेन करता रहा हूँ थ्योरेटिकली. यहाँ पे हम देख लेते हैं कि इफ दिस कंडीशन इज ट्रू देन दिस ब्लॉक ऑफ द स्टेटमेंट, ये जो ब्लॉक है ना यहाँ से लेके यहाँ तक, डेट विल बी एग्जीक्यूटेड. ठीक है, और इफ इज लोअर केस वेटर. ये जो आपका इफ है ना, आई इफ, ये स्टैंडर्ड कीवर्ड है जो कि लोअर केस के अंदर आपने यूज करना होगा. ठीक, ये इसकी सेकंड एग्जांपल है. इफ, अच्छा वो तो जेनेरिक था, ये उसकी एग्जांपल है. इफ टाइम इज लेस देन 20, गुड डे, दैट्स इट, फिनिश्ड. और अगर इसके साथ एल्स लगा दें, अब वो चीज है कि यहां पर हम बता रहे हैं कि कंडीशन टेस्ट होगी, ट्रू होगी तो ये एग्जीक्यूट होगा और फॉल्स होगी तो ये एग्जीक्यूट होगा पार्ट. और इसकी एग्जांपल हम यहां पे देख लेते हैं. इफ टाइम इज लेस देन 20, गुड डे, एल्स, अब अगर लेस देन 20 है तो ऊपर वाला, अदरवाइज जो भी है फिर वैल्यू उसकी, उसके भी आएगा नीचे गुड इवनिंग. यानी कि इफ ट्रू देन दिस, एल्स दिस. और एक और हम कर लेते हैं else if की बारी. अब यहां पर आप देखेंगे if true तो फिर ये number one, otherwise
हम एक और कंडीशन लगाते हैं एल्स इफ कंडीशन सेकंड इज ट्रू तो फिर आप ये यूज कर सकते हैं कंडीशन के अंदर कंडीशन और अगर ये दोनों ट्रू ना हो तो थी इसमें जो चीज याद रखने वाली है समझने वाली है कि इफ एल्स के अंदर सिर्फ एक ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा अगर इफ है सिर्फ और उसके आगे ब्लॉक दिया हुआ ट्रू है तो एग्जीक्यूट हो जाएगा इफ और एल्स है तो दोनों में से एक ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा इफ एल्स इफ इफ अगर तीन है तब भी उसमें से जो एक होगा जैसे ही आपके कोई एक कंडीशन एग्जीक्यूट होगी इफ स्टेटमेंट से कंट्रोल जो है वो बाहर आ जाएगा दैट इज इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड ठीक है जिनका सी जिन्होंने पढ़ी हुई है उनके लिए तो ये बिल्कुल बेसिक चीज है लेकिन स्टिल मैं इसलिए एक्सप्लेन कर रहा हूं कि अगर आप में से किसी ने सी नहीं पढ़ी तो उसको भी इतनी परेशानी ना हो इससे सो दिस इज द एग्जांपल जो कि इफ के अंदर हम चेक किया इफ टाइम इज लेस देन 10 देन गुड मॉर्निंग एल्स इफ टाइम इज लेस देन 20 देन गुड डे एल्स ग्रीटिंग इज इक्वल टू गुड इवनिंग तो इन तीनों में से जब आप इसका इफ का पूरा ब्लॉक एग्जीक्यूट करेंगे आंसर आएगा या तो गुड मॉर्निंग या गुड डे या गुड इवनिंग ठीक है अगर पहले दोनों ट्रू नहीं होते दोनों में से कोई एक ट्रू नहीं होता तो लाजमी आपको आंसर मिलेगा गुड इवनिंग ऐसा नहीं है कि कोई एक भी स्टेटमेंट जो है वो एग्जीक्यूट नहीं होगी उसके बाद स्विच स्टेटमेंट है जिसको कि हम यूज कर सकते हैं इसमें व्हाट वी डू कि हम एक एक्सप्रेशन दे सकते हैं दैट एक्सप्रेशन कैलकुलेट्स टू द इंटीजर वैल्यू और फिर उसको हम केस के अंदर टेस्ट कर सकते हैं केस 1 केस 2 केस 3 केस 4 0 1 2 जो भी आप जहां भी चाहें आप केस जो है ना वो यूज कर सकते हैं और उसके बाद आप ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट और यहां पर ऐसा नहीं है कि एक वक्त में एक एग्जीक्यूट होगा यहां पर वी आर बाउंड टू यूज ब्रेक अगर हम ब्रेक यूज नहीं करेंगे तो ये एग्जीक्यूट होने के बाद ये इधर आएगा फिर ये इधर आएगा और आखिर में डिफॉल्ट जो है ना ये तो इसको लाजमी एग्जीक्यूट करेगा ये बात ठीक है कि अगर ये ट्रू नहीं होगा तो ये एग्जीक्यूट नहीं होगा लेकिन ये फिर इसमें से कोई एक स्टेटमेंट भी एग्जीक्यूट हो जाएगी और डिफॉल्ट भी असली तौर पर क्या होना चाहिए कि जब इसमें से कोई भी ट्रू ना हो तब डिफॉल्ट जो है उसमें क्योंकि कोई चेक नहीं है केस नहीं है तो डिफॉल्ट एग्जीक्यूट होता है सो यहां पर द स्विच एक्सप्रेशन इज इवैल्यूएटेड वंस ये एक दफा इवैल्यूएट कर देते हैं द वैल्यू ऑफ द एक्सप्रेशन इज कंपेयर्ड विद द वैल्यूज इन ईच केस जो एक्सप्रेशन की वैल्यू है उसको पहले फर्स्ट इससे कंपेयर किया फिर इससे कंपेयर किया फिर जब किसी और से कंपेयर किया और अगर किसी से भी कंपेयर नहीं हुआ तो बाय डिफॉल्ट ये एग्जीक्यूट हो जाएगा डिफॉल्ट जो है ठीक है भाई यहाँ पे इसकी हम एग्जाम्पल करते हैं हम कह देते हैं कि संडे को हम जीरो कहेंगे मंडे इज वन ट्यूजडे इज टू और फिर हम यहाँ पर न्यू डेट गेट डे अब डे जो है डेट रिटर्न्स अ वैल्यू बिटवीन जीरो टू सिक्स तो हम फिर उसको अब जीरो वन टू किसी को क्या पता है कि जीरो किसके भी है तो उसके लिए फिर हम यहाँ पर चेस्ट लगाते हैं कि इफ केस इज इक्वल टू जीरो डेट इज इट हैज रिटर्न अ वैल्यू इक्वल टू जीरो इट विल प्रिंट संडे वन के लिए मंडे ट्यूसडे इसी तरीके से फ्राइडे सैटरडे इसको यहां पर हम स्विच स्टेटमेंट जो है वो उसको यूज करते हैं अब देर आर थ्री टाइप्स ऑफ लूप्स अवेलेबल फॉर लूप फॉर इन और व्हाइल डू व्हाइल इसको एक्सप्लेन करते हैं यहां पे ये एक नई चीज है थोड़ा सा इसको देखें इट लूप्स थ्रू दी प्रॉपर्टीज ऑफ एन ऑब्जेक्ट ये बाकी तो सिंपल है कि आप न्यूमेरिक के लिए इस्तेमाल करते हैं और वो जो नंबर है और किसी भी चेक किसी भी कंडीशन की बेसिस के ऊपर कंडीशन चाहे अरिथमेटिक स्टेटमेंट कंडीशन हो या लॉजिकल कंडीशन हो वो उसकी बेसिस के ऊपर लूप जो है एग्जीक्यूट होता है लेकिन जो फॉर इन है ये सारे के सारे प्रॉपर्टीज जो है वो लूप थ्रू दी प्रॉपर्टीज ऑफ एन ऑब्जेक्ट यानी कि ऑब्जेक्ट की जितनी भी प्रॉपर्टीज हैं वन बाय वन उन सारों के थ्रू आपको ये जाता है इसलिए कहते हैं फॉर स्लैश इन ओके सिंपल फॉर लूप डेट कंप्राइजेज थ्री कंपोनेंट्स और स्टेटमेंट वन जो है इज एग्जीक्यूटेड ये है स्टेटमेंट वन इज एग्जीक्यूटेड बिफोर द लूप यानी कि i इज इक्वल टू जीरो ये पहले सिर्फ एक दफा एग्जीक्यूट होती है फॉर इनिशियलाइजेशन स्टेटमेंट नंबर टू defines the condition for running the loop कि कितनी दफा लूप ने रन करना है तो until i is less than 5 तो पहले i की वैल्यू 0 है it will execute फिर i की वैल्यू हम बाद में जो तीसरी स्टेटमेंट है उसमें हम लूप काउंटर जो है उसको इंक्रीमेंट करते हैं यहां पे लूप काउंटर इज इंक्रीमेंटेड i++
यहाँ पर ओके और उसके बाद फिर ये गोज बैक. अब ये जीरो पे नहीं जाएगा बल्कि ये स्टेटमेंट नंबर टू के ऊपर लूप करेगा. जब तक ये कंडीशन टेस्ट होती रहेगी ये चलता रहेगा और इस तरीके से आपका ये लूप है वो एग्जीक्यूट होता है. किसी भी सेट ऑफ स्टेटमेंट्स को नंबर ऑफ टाइम आप उसको एग्जीक्यूट कर सकते हैं. तो यहाँ पर हमारा जेनेरिक टर्म है फॉर, this is a reserve word, statement 1 which is called the initialization, statement 2 which is called the condition that determines how many time the loop should be executed, and statement 3 is the increment or the decrement of the loop variable. Hamare example mein loop variable kya tha, I tha. Ek aur tarika bhi hai jisme hum initialization loop se bahar rakh sakte hain. जो भी चीज़ हमने डिफाइन करनी है लूप से बाहर रख लेते हैं और यहाँ पर हम फिर फर्स्ट स्टेटमेंट नहीं दे रहे क्योंकि इनिशियलाइजेशन हमने आई की यहाँ पे कर दी. कंडीशन बता हम यहाँ पे दे रहे हैं लेस देन दिस और फिर ऑटो इंक्रीमेंट हम इसके अंदर दे रहे हैं. ठीक, तो ये था फॉर लूप. फॉर इन लूप जो है ये क्या करेगा, ये उसी तरीके से एग्जीक्यूट करता है लेकिन इसकी जो टेक्स्ट आपने इनिशियलाइज किया जीरो. अब ये एक एक सारी प्रॉपर्टीज जो है उसके लिए ये लूप रन होगा. इसको पता है कि इसकी कितनी प्रॉपर्टीज हैं. फॉर एग्जांपल ये एक आपका ऑब्जेक्ट है पर्सन डेट कंटेन्स फर्स्ट नेम लास्ट नेम एंड एज. ठीक, और हमने यहाँ पर लूप लगाया फॉर वेरिएबल इज इक्वल वेरिएबल एक्स फॉर एक्स इन पर्सन. इसका मतलब है कि आपने बता दिया कि इस पर्सन की जितनी भी प्रॉपर्टीज हैं उतने टाइम्स आपने एग्जीक्यूट करना है. अब आपने कहा कि टेक्स प्लस इज इक्वल टू, जिस तरह एक्स प्लस इज इक्वल टू किया था ना, एक्स इज इक्वल टू एक्स प्लस वाई, तो हमने कहा था कि एक्स प्लस इज इक्वल टू वाई. तो इसी तरह टेक्स प्लस इज इक्वल टू पर्सन ऑफ एक्स, फर्स्ट टाइम ये लेकर आएगा जॉन, प्लस फिर इसके अंदर ये एक स्पेस एड कर देगा जो लास्ट टाइम हमने ऐड नहीं की थी. फिर नेक्स्ट टाइम ये लेके आएगा डो, फिर एक स्पेस ऐड कर देगा. नेक्स्ट टाइम ये लेके आएगा 25, वो ऐड कर देगा. और जब अगर आप इसको जावास्क्रिप्ट के अंदर, जो मैंने आपको बताया हुआ कि कैसे प्रिंट करते हैं, अगर आप उसको प्रिंट करेंगे वहां पर इनर टेक्स्ट के अंदर, तो आपकी आउटपुट आएगी जॉन डो 25. ठीक भाई, इसी तरह व्हाइल लूप है. व्हाइल लूप और लूप में फर्क ही है कि आप इट इज जस्ट लाइक द कंडीशन और इस लूप फॉर ही की तरह एग्जीक्यूट होता है. इट लूप्स थ्रू अ ब्लॉक ऑफ कोड और एज लॉन्ग एज द कंडीशन प्री स्पेसिफाइड कंडीशन इज ट्रू. और अगर आप देखें तो ये अगेंस्ट एग्जाम्पल में बिल्कुल फॉर लूप की तरह एग्जीक्यूट हो रहा होगा. अच्छा, ये डू वाइज है, मैं अभी आगे शायद एग्जांपल देना भूल गया कि इट जस्ट लाइक वर्क एज इफ यू आर यूजिंग दी फॉर लूप. तो ये भी एक फैसिलिटी है. और एक हमारे पास है डू वाइल लूप. डू वाइल लूप जो है, वाइल लूप इसमें फर्क ये है कि वाइल लूप के अंदर जो कंडीशन है वो टेस्ट हो रही है पहले और फिर आपका ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट है जो एग्जीक्यूट होता है. अगर ये कंडीशन फॉल्स हो जाए तो ये ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट एक दफा भी एग्जीक्यूट नहीं होगी. अगर ये कंडीशन जो है फॉल्स हो जाए तो फिर ये एक दफा भी एग्जीक्यूट नहीं करेगा. और जबकि डू वाइल के अंदर कंडीशन जो है एंड में टेस्ट हो रही है, लिहाजा जब ये एंटर होगा तो एटलीस्ट बॉडी ऑफ द लूप है डेट विल बी एग्जीक्यूटेड एटलीस्ट वन, कम अज कम एक दफा वो लूप जो उसकी सेट ऑफ स्टेटमेंट्स है एटलीस्ट एक दफा एग्जीक्यूट जरूर करेगा क्योंकि उसकी कंडीशन जो है हम बाद में टेस्ट कर रहे हैं. और यहां पर जो लूप वेरिएबल है वो अब स्ट्रक्चर का पार्ट नहीं है बल्कि आपने बॉडी के अंदर जिसको आपने टेस्ट लगाया हुआ, फॉर एग्जाम्पल आई, ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप इसको विद इन दी बॉडी जो है इसको आप जिस पे आपने डिसीजन लेना है इसको चेंज होना चाहिए. और अगर ये चेंज नहीं हो रहे तो फिर ये इनफाइनाइट लूप होगा, ताहयात ये लूप जो है आपका चलता रहेगा. ये वो है फॉर और वाइल का जो मैं भी आपको कह रहा था कंपैरिजन. अगर हम यहाँ पे इनिशियलाइजेशन बाहर करवें और क्या नाम लेते हैं ऑटो इंक्रीमेंट फॉर के अंदर ले जाएं तो ये फॉर लूप में और वाइल के अंदर कोई डिफरेंस नहीं है, दोनों एग्जैक्टली एक ही तरीके से ऑपरेट हो रही हैं और आप दोनों को एक दूसरे से इंटरचेंजेबल भी यूज कर सकते हैं. एग्जाम्पल देख लीजिएगा, ये मैं एग्जाम्पल थोड़ा सा मैं चाह रहा हूँ कि इसको हम फिनिश करवें आज ही के लेक्चर में. तो एग्जाम्पल इज नॉट वेरी डिफिकल्ट, आप इसको बड़े आराम से देख सकते हैं और अपनी लैब में ट्राई आउट भी कर सकते हैं. नेक्स्ट कम्स दी रेगुलर एक्सप्रेशंस. रेगुलर एक्सप्रेशन इज ए सीक्वेंस ऑफ करेक्टर्स डेट फॉर्म्स अ सर्च पैटर्न. मैंने कहा था कि सर्च
को हम रेगुलर एक्सप्रेशंस के जरिए भी यूज कर सकते हैं. So when you search for the data in a text, you can use this search pattern to describe what you are searching for. A regular expression can be a single character or more complicated pattern of character, just like जो के हम search में use कर रहे थे. और फिर इसके साथ साथ हम इसके अंदर search भी कर सकते हैं, replace भी कर सकते हैं. वो जो सारे काम हम search में कर रहे थे, वो हम बड़े अच्छे तरीके से इस expression regular expression में use कर सकते हैं. ये powerful इसलिए है कि it gives you a pattern slash modifier. मॉडिफायर जो है ये आपको बता सकता है कि आप इस सर्च को कैसे मॉडिफाई कर सकते हैं. फॉर एग्जांपल हम कह सकते हैं कि पैटर्न इज इक्वल टू स्वैश, डबल स्वैश के अंदर पैटर्न को आपने इंक्लोज करना है. पैटर्न इज इक्वल टू स्वैश एंड स्वैश एंड मॉडिफायर इज इक्वल टू आई. दिस मॉडिफायर मीन्स के जो सर्च है इज अ केस सेंसिटिव. So you have to apply the comparison, but make sure that it should not be compared the return the result true unless until it is a case matching. It is a case sensitive. So ये वही example है जो कि मैंने आपको पहले कराई थी, search method, wake in और replace. अब हम इसको करेंगे regular expressions के साथ. आपको याद है कि दोनों में सिर्फ फर्क क्या है कि this is a string जो कि हमने initialize किया और यहाँ पर हम एक रेगुलर एक्सप्रेशंस दे रहे हैं और साथ में इसको कह रहे हैं स्लैश आई मीन्स मेक अ कंपैरिजन W3 स्कूल. इट विल सर्च W3 स्कूल पैटर्न विद इन विजिट W3 स्कूल एंड यूज दिस मॉडिफायर आई. मीन्स के इसको केस के साथ केस बाय केस आपको कंपेयर करना है. और ये वही एग्जाम्पल है, अब आप उसको पिछली एग्जाम्पल को इस पैटर्न के साथ कंपेयर करके यूज कर सकते हैं. रिप्लेस भी वही है, जस्ट लाइक स्ट्रिंग. और इसकी भी एग्जांपल जो है, अब क्योंकि उसमें और इसमें फर्क कोई नहीं है, मैंने आपको डिफरेंस बता दिया है. सो व्हाट यू कैन जस्ट गो थ्रू इट वेरी क्विकली एंड कंपेयर इट बाय योरसेल्फ. सो आई जस्ट क्विकली गॉन थ्रू द एक्सप्रेशंस बिकॉज आई सेड दैट इट इज जस्ट लाइक द स्ट्रिंग्स कंपैरिजन जो हमने किया था. और एक्सप्रेशंस के अंदर भी है वही कंपैरिजन है जैसे कि स्ट्रिंग्स के अंदर है. लेकिन मेरा ख्याल है कि लेट मी जस्ट क्विकली गो थ्रू इट बिफोर आई स्टार्ट विद द बेस्ट प्रैक्टिसेस. यहाँ पे अगर हम देखें कि हम वी वॉन्ट टू रिप्लेस, सपोज ये हमने रिप्लेस करना चाहते हैं माइक्रोसॉफ्ट को विद W3 स्कूल्स के साथ. एक स्ट्रिंग है जिसको इस स्ट्रिंग के साथ हम रिप्लेस करना चाहते हैं. उसके लिए व्हाट वी विल डू, वी हैव डिफाइंड हियर के ऑन क्लिक, जब ये फंक्शन जो है जब हम माउस से क्लिक करेंगे charAt के ऊपर तो फिर ये एग्जीक्यूट करेगा. और एग्जीक्यूट क्या करेगा, ये सर्च करेगा डेमो प्लीज विजिट माइक्रोसॉफ्ट. अब हमने क्या किया कि हम इसको सर्च करेंगे और फिर इसके ऊपर हम कुछ परफॉर्म भी करेंगे. तो सबसे पहले हम देखते हैं डॉक्यूमेंट गेट एलिमेंट बाय आईडी डेमो डॉट इनर डॉट html, जो भी है इसकी वैल्यू है उसको असाइन कर देंगे स्ट्रिंग को. और क्या वैल्यू असाइन होगी स्ट्रिंग को, स्ट्रिंग को वैल्यू असाइन होगी प्लीज विजिट माइक्रोसॉफ्ट. ठीक, जब ये प्लीज विजिट माइक्रोसॉफ्ट स्ट्रिंग को असाइन हो जाएगी तो फिर यहां पर हम इसको कह रहे हैं कि रिप्लेस कर दो टेक्स्ट इज इक्वल टू स्ट्रिंग और स्ट्रिंग की वैल्यू क्या है, प्लीज विजिट माइक्रोसॉफ्ट डॉट रिप्लेस स्वैश माइक्रोसॉफ्ट स्वैश आई. और ये कह रहा है कि इसको जो है केस सेंसिटिव होना चाहिए, जबकि यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट जो है वो सेंसिटिव कैपिटल एम से लिखा हुआ है. तो लिहाजा अगर हम चाहते हैं कि एग्जीक्यूट हो तो इसको भी हमें एम इस तरह करना होगा स्वैश आई. और इसको जब ये सर्च करेगा तो इसको रिप्लेस कर देगा W3 स्कूल्स के साथ. और ये आउटपुट जो यहाँ पे लिखी आएगी वो आएगी प्लीज विजिट W3 स्कूल्स. सो डियर स्टूडेंट्स, आई थॉट के थोड़ा सा तश्नगी रह गई थी और ये मैं चाहता था कि इसको मैं एक्सप्लेन ज़रूर कर दूँ. तो कोई बात नहीं, हम 5-7 मिनट में लेक्चर ख़त्म कर देंगे इंशाल्लाह. ओके, जावास्क्रिप्ट बेस्ट प्रैक्टिसेस, कुछ एडवाइस है जो आपके लिए है. वो एडवाइस जो है वो क्या क्या है. नंबर एक, अवॉइड ग्लोबल वेरिएबल्स. हमने कहा था कि हम लोकल या ऑटोमेटिक वेरिएबल यूज़ करेंगे और अगर आप उसको यूज़ नहीं करेंगे तो फिर आप
ग्लोबल वेरिएबल्स ऑब्वियसली ग्लोबल वेरिएबल्स क्या होते हैं बिकॉज मैंने आपको बड़ी तफसील से बताया था कि उसकी जो लाइफ होती है और उसकी जो विजिबिलिटी होती है वो आपका पूरा स्क्रिप्ट होता है पूरे का पूरा आपका जितनी उसकी लाइफ होती है जितनी देर आपका पेज रहता है उतनी देर वो आपका वेरिएबल जो है वो अवेलेबल रहता है जबकि लोकल वेरिएबल क्या होता है दैट इज विद इन द फंक्शन जिसमें वो डिफाइन किया है जैसे ही फंक्शन से बाहर आते हैं उसकी लाइफ खत्म हो जाती है उसकी विजिबिलिटी खत्म हो जाती है सो ऑल योर ग्लोबल वेरिएबल्स कैन बी ओवररिटन बाय अदर स्क्रिप्ट्स मिस्टेकनली और इंटेंशनली और अनइंटेंशनली वो जनाब उसकी वैल्यू चेंज हो सकती है इसलिए अवॉइड करना चाहिए ग्लोबल वेरिएबल्स को यूज करने के उसकी जगह हमें लोकल वेरिएबल यूज करना चाहिए सो ऑलवेज डिक्लेयर लोकल वेरिएबल्स डिक्लेयर जरूर करेंगे क्योंकि अगर आप डिक्लेयर नहीं करेंगे तो बाय डिफॉल्ट वो ग्लोबल वेरिएबल बन जाएगा अब फर्क क्या है दोनों में लोकल वेरिएबल्स मस्ट बी डिक्लेयर विद द वेरिएबल वी ए आर लोअर केस में अगर आपने अपर केस में कर दिया तो वो इट विल नॉट बी ट्रीटेड एज वेरिएबल जो की वर्ड है लोकल है वी ए आर अदरवाइज योर वेरिएबल विल ऑटोमेटिकली बिकम द ग्लोबल वेरिएबल दूसरी बात क्या है जो अच्छी गुड प्रैक्टिस है कि डिक्लेरेशन शुड गो ऑन टॉप It is good to coding practice to put all the declaration at the top of each script function. Start के अंदर ही उसको आप top पे define कर दें. This gives a clear, cleaner code and reduce the possibility of accidental or redeclaration of a particular variable. क्योंकि जितनी भी initialization अगर आप beginning में कर देंगे तो वो आपका ज़्यादा neat और clean होगा और accidentally reinitialization से बच जाएंगे. This also goes for the variables in loop. Loop के variables को भी इसी तरीके से आपको initialize करना चाहिए. वरना अनडिफाइंड लूप बन जाएगा डोंट यूज न्यू ऑब्जेक्ट और आपको पता है कि आप न्यू वर्ड के साथ ऑब्जेक्ट यूज कर सकते हैं तो आप कर्वी ब्रैकेट्स मैंने आपको बताया था कि नंबर्स के भी यूज कर सकते हैं स्ट्रिंग्स के भी आप डबल कोट्स यूज कर सकते हैं तो यूज डबल कोट्स इंस्टेड ऑफ न्यू स्ट्रिंग यू कैन यूज जीरो इंस्टेड ऑफ न्यू नंबर टू इनिशियलाइज अ नंबर यू कैन यूज फॉल्स इंस्टेड ऑफ यूजिंग न्यू बूलियन ये सारी जो राइट साइड पे जो लिस्ट में दे रहा हूँ ये सारी की सारी लिस्ट है जो कि कंस्ट्रक्टर्स को कॉल करती है ये स्लो डाउन भी करती है और आपका ऑब्जेक्ट क्रिएट कर देती है अदरवाइज आप वही काम जो है ना लेफ्ट साइड के ऊपर सिंपल इनिशियलाइजेशन की मदद से ये काम कर सकते हैं ये यूज स्लैश कोलन स्लैश इंस्टेड ऑफ न्यू रेगुलर एक्सप्रेशन रेगुलर एक्सप्रेशन के भी ऑब्जेक्ट बना सकते हैं लेकिन आप इस तरह भी इनिशियलाइज कर सकते हैं एक्सप्रेशन को यू कैन यूज अ फंक्शन इंस्टेड ऑफ न्यू फंक्शन आप ये काम भी कर सकते हैं कि डायरेक्ट फंक्शन प्रोटोकॉल दे प्रोटोटाइप वहां पर प्रोवाइड कर दें सो वेरिएबल एक्स इज इक्वल टू दिस इट्स इट विल क्रिएट इंस्टेड ऑफ न्यू कीवर्ड के साथ ये आपको वही इनिशियलाइजेशन जो है प्रोवाइड कर देगा ये वो जो ऊपर की एग्जांपल्स हैं ये मैंने आपको यहां पर डिफाइन करके दिखा दिया बी अवेयर ऑफ लूज टाइप क्या है कि आप क्योंकि इसमें स्पेसिफिक इनिशियलाइजेशन वो नहीं है डेटा टाइप्स की रिस्ट्रिक्शन नहीं है आप एक एक्स को डिफाइन करके स्ट्रिंग भी बना सकते हैं उसको आप नंबर भी बना सकते हैं तो अब जो लास्ट में जो चीज़ आपने की है ना वो उसके साथ अटैच हो जाती है फॉर एग्जाम्पल अगर हम यहाँ पर देखते हैं इफ एक्स इज इक्वल टू ये इफ एक्स इज इक्वल टू हैलो द टाइप ऑफ एक्स इज अ स्ट्रिंग But when you say x is equal to 5, it changes to a number. Type automatically changes to number. So when you are doing a mathematical operation, JavaScript can convert the numbers to string. So jab aap compare karenge, to phir aapko uske hisab se problem ho sakti hai aur unexpected results aapko mil sakte hain. Ye badi interesting examples hain. Agar hum one by one dekhte hain in examples ko, yahan par. Variable x is equal to 5 plus 7. ये भी नंबर है ये भी नंबर है तो आंसर इज इक्वल टू 5 प्लस 7 12 सो एक्स डॉट वैल्यू विल गिव अ वैल्यू इक्वल टू 12 लेकिन यहां पर 5 के अंदर आप स्ट्रिंग ऐड कर रहे हैं तो ऑटोमेटिकली ये एक्स को स्ट्रिंग बना देगा और कॉन्केटिनेट कर देगा और आंसर इज इक्वल टू 57 वो जो मैंने आपसे क्विज पूछा था ये वही है यहां पे भी यही करेगा क्योंकि स्ट्रिंग पहले है तो तब भी ये इसको एज इट इज यूज करेगा 5 माइनस 7 इट विल गिव यू माइनस 2
5 माइनस 7. अच्छा, मजे की बात यह है कि हालांकि ये स्ट्रिंग है लेकिन ये माइनस ऑपरेटर जो है ये प्रिवेल कर जाएगा. जब माइनस ऑपरेटर प्रिवेल कर जाएगा तो ये फोर्स करेगा कि जो नेक्स्ट आपका डेटा टाइप है इसको ऑटोमेटिकली कन्वर्ट करे नंबर में और फिर ये आपको आंसर देगा माइनस 2. इसी तरह ये 5 माइनस ये भी माइनस 2 देगा. हाँ, 5 माइनस एक्स, अब इसको अनफॉर्चुनेटली इट कैन नॉट सब्ट्रैक्ट. जब ये सब्ट्रैक्ट नहीं करेगा तो आंसर आएगा नैन नैन, नॉट अ नंबर. ठीक, दिस इज समथिंग वेरी इंटरेस्टिंग जो कि फोर्स करता है कि ना सिर्फ ये कि नंबर को कंपेयर करें बल्कि उसके डेटा टाइप को भी कंपेयर करें. ये जो ट्रिपल इक्वल साइन है ना, ये कंपैरिजन के यूज करता है, जबकि ये जो डबल है दैट कंपैरिजन ऑपरेटर्स ऑलवेज कन्वर्ट्स टू मैचिंग टाइप्स बिफोर द कंपैरिजन, जबकि ये जो सेकंड पार्ट है ऑपरेट फोर्सेस द कंपैरिजन ऑफ द वैल्यू एंड टाइप, उसमें आपको वो कन्वर्ट करके इक्वालिटी प्रोवाइड करके देता है. जबकि अगर आप चाहते हैं कि नहीं डेटा टाइप भी मैच हो जाए तो फिर डेटा टाइप तो उसी सूरत में मैच, डेटा टाइप और वैल्यू दोनों को आप कंपेयर करना चाहते हैं तो उसके भी आप ये ट्रिपल यूज करेंगे, और अगर आपने सिर्फ वैल्यू कंपेयर करनी है तो उसके भी आप इक्वल यूज करेंगे. सो जीरो इक्वल टू नल इज ट्रू, वन इक्वल टू वन, देखें इसका आंसर ट्रू नहीं आना चाहिए था, लेकिन ये जो डबल साइन है ना ये सिस्टम आपको फैसिलिटेट करता है कि इसको नंबर बना के इसके साथ कंपेयर कर देता है. और अगर हम इसको करें ये वाला काम यहां पर करें तो इट विल रिटर्न फॉल्स, क्योंकि ये वन को आप फोर्स कर रहे हैं कि उसके डेटा टाइप भी साथ भी कंपेयर, दोनों चीजें मैच करें, तो दोनों चीजें मैच नहीं हो रही, लिहाजा ये आंसर इज फॉल्स. और जीरो इज इक्वल टू दिस, ये तो ऑलरेडी ऊपर हो चुका है. वन इज इक्वल टू ट्रू, यस वन. अच्छा, यहां पे वन को ट्रू में कन्वर्ट किया उसने, ट्रू इज इक्वल टू ट्रू, आंसर इज इक्वल टू ट्रू. ठीक, और यहां पर आंसर इज इक्वल टू फॉल्स, क्योंकि इस वन को उसने ट्रू में कन्वर्ट नहीं किया, क्योंकि आप डेटा टाइप, अब ये आप कंपेयर कर रहे हैं कंडीशनल बुलियन वर्सेस न्यूमेरिक वैल्यू को, तो क्योंकि ये डेटा टाइप डिफरेंट है इसलिए आंसर इज इक्वल टू फॉल्स है. यहां पे भी डिफरेंट था, ये यहां पे भी डिफरेंट था, लेकिन नहीं, ये वन इज इक्वल टू ट्रू, लेकिन यहां पर क्योंकि आपने डबल साइन यूज किया था तो उसने उसको कन्वर्ट करके कंपेरिजन कर दिया. आपको समझ में आई बात, ये जेन में रखने वाले टिप्स हैं. और नेवर एंड अ डेफिनेशन विद अ कॉमा, दीज आर दी बैड एग्जांपल्स, कि यहां पर आप कॉमा के साथ एंड कर रहे हैं, बी केयरफुल, क्योंकि डैट विल लीव इट एज ओपन और वो क्लोज नहीं होता, और इसके साथ आखिरी डिजिट जो है वो कुछ भी हो सकता है, कहीं पे भी अटैच हो सकता है, और आपको एक्सीडेंट भी गलत रिजल्ट भी मिल सकता है. Never use hyphens in the names. आपको याद होगा मैंने उसमें HTML में भी और XML में भी बताया था कि माइनस जो है ना ये क्रिएट कर सकता है कन्फ्यूजन के जनाब ये माइनस साइन है और ये जो है. अगर आपने वेरिएबल डिफाइन किया हुआ है प्राइस इज इक्वल टू फुल प्राइस माइनस डिस्काउंट, लेकिन जो फुल प्राइस में जो माइनस है ना ये काम खराब कर देगा. Full minus price minus discount and it will give you an error message. So don't use hyphen, use underscore or dot, whatever you want. Dot kabhi aapko maine kaha tha ki na kare kyunki wo confusion create karta hai object ki. Avoid using eval. Evaluate function is used to run the text as a code. यानी कि अगर आपने टेक्स्ट को एज ए कोड ही यूज करना है तो ऑटोमेटिकली जावास्क्रिप्ट जो है वो एवेल्युएट कर देता है और वो आपके कोड को एग्जीक्यूट कर देगा. एवेल्युएट करके आप फोर्स करते हैं, लेकिन उसमें प्रॉब्लम क्या हो सकती है, नुकसान ये हो सकता है कि आप किसी टेक्स्ट को एवेल्युएट करने की कोशिश करते हैं, और अगर आप टेक्स्ट को एवेल्युएट करने की कोशिश करेंगे तो दैट विल क्रिएट सम प्रॉब्लम. Okay, so finally I've been able to finish this JavaScript that we have done it in three lectures. शायद अगर कहीं कहीं मैंने कुछ स्पीड तेज पकड़ी है तो कोई बात नहीं, आप इसको ऑलवेज स्लो डाउन करके सुन सकते हैं. जितनी मैंने आपको एग्जांपल्स इसके अंदर दिखाई हैं वो आप अपनी लैब के अंदर उसको एक्सरसाइज करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, और इट्स नॉट डिफिकल्ट एट ऑल. और फिर सबसे अच्छी बात जो मैं आपको बताऊँ वो ये है w3schools.com. मैंने आपको बताया कि आई हैव पिक्ड अप माई ऑल द मटीरियल फॉर दिस
JavaScript from the w3schools.com tutorial से. तो अगर आपको कोई information आप जाएं w3schools.com, वहाँ पे JavaScript tutorial जो है उनको pick up करें, और वहाँ पे सबसे मजे की चीज़ जो आपको मिलेगी try it function जो है मैंने आपको बताया हुआ भी है कि आप उसको कैसे use कर सकते हैं और उसका source कैसे view कर सकते हैं. तो जितनी भी मैंने examples आपको कराई हैं, ये सारी की सारी examples जो है आप try out कर सकते हैं उस W3 स्कोर्स के ट्यूटोरियल में जाकर, और यू कैन हैव अ वेरी गुड प्रैक्टिस सेशन. और आई रिक्वेस्ट यू टू स्पेंड एटलीस्ट 2 to 3 लैब्स ऑन एक्सरसाइजिंग द जावास्क्रिप्ट्स, सो दैट आपको यू शुड हैव अ वेरी गुड अंडरस्टैंडिंग ऑफ राइटिंग द जावास्क्रिप्ट्स. आई विल बी गिविंग यू सम लैब एक्सरसाइजेस आल्सो थ्रू माय टीचिंग असिस्टेंट्स फॉर योर एक्सरसाइज. ठीक है, फिर इंशाल्लाह अगले लेक्चर में फिर मुलाकात होती है. तब तक के लिए खुदा हाफिज़, अजाने के बाद.